I welcome you all on this online platform, and we are here to celebrate a week-long adolescent week, wherein we are discussing and we are conducting many programs only exclusively for adolescents. Adolescent age group, which is approximately 10 to 20 years of age, we all know that it brings lots of changes, physical, psychological, emotional, and these all changes are also hormone governed. So I also welcome now on this platform director of Atulesh Convent, Mrs. Kiranmayi Atulesh Latsure madam. Madam, welcome. And also principal of Tip Top Convent, Mrs. Dr. Ketki Priyadarshan Siras madam. Madam, I welcome you all. And I am also very happy to see all the happy faces of students as well. I welcome all the students to this talk. And now, without much ado, I would like to inform you all that on this platform to discuss about various changes which are occurring in the adolescents, which keep them confused and they just don't know whom to ask what changes they are undergoing. So we have two eminent speakers with us. A senior gynecologist, Dr. Shantala Bhore madam, and a senior pediatrician, Dr. Kamlakar Devgare sir. A few things about both the speakers I would like to, everybody should know about them. Dr. Shantala Bhore madam is a senior gynecologist and she is a very active member of our OBGY society in Nagpur. She is a consultant obstetrician and a gynecologist at 7-star multi-speciality hospital, Nagpur. She is also a director in marketing at 7-star hospital. She has taken up a job of a joint secretary of Rotary Club of Nagpur Vision, and she is a certified fitness consultant. Isn't it very impressive? Yes. Yes, it is. And our second eminent speaker is Dr. Kamlakar Devgare sir. He's a senior pediatrician and he has tremendous interest in taking all the workshops and helping adolescents since long. Right now, sir holds a position of a president of Adolescent Health Academy in Nagpur. Sir is a member of Association of Adolescent and Child Care in India. Sir has worked tremendously in prevention of depression and suicide in adolescents. Also, he has special interest in talking about drugs and tobacco addiction in adolescents. And sir is conducting various workshops for teachers for nurturing adolescents. So with this short introduction, I would like Shantala ma'am to please take over. I also would like our president, Dr. Alka Mukherjee madam, before start of the program to address the gathering. Thank you, ma'am. Thank you, Dipti. Respected principal madam, Lachure, and Dr. Mrs. Shiras, all the conference organizers, all the teachers, and respected Devgare sir, all the students, today we are here with some new and scientific information for you all. As right now Dipti madam said us, adolescence is the phase between childhood and adulthood from the age of 10 to 19. Basically, it's a unique stage of human development and an important time of laying the foundations of good health. You experience many different changes as Dr. Dipti said, and many times we see you young boys and girls try to take information from the from your friends and elders in the family. Sometimes these friends and elders, they don't know or they don't have an authentic or scientific information for you. Then you also develop the same mindset as they have. That's why we have arranged this type of education for your general well-being and proper scientific guidance about your body, mind, and psyche. So listen carefully to today's speakers. Interact in the form of question and answers in the chat box. Dr. Dipti is going to select the questions to be answered. Get your answers and clear your doubts. Thank you all. Thank you, the school organizers. Thank you so much. Thank you, Dipti. Thank you, ma'am. Over to you. Yeah, thank you, ma'am. So I think let's start. So thank you so much. I welcome you all and please the stage is yours. Thank you, ma'am. Thank you. Thank you so much, Dr. Alka Mukherjee and Dr. Dipti for this wonderful opportunity. A very good afternoon to all the teachers, students, and the others who have logged in. I'm so happy to be here today with all of you. And जैसे हमने शुरुआत में discuss किया, हम लोग थोड़ा हिंदी और इंग्लिश के combination में बात करने की कोशिश करेंगे.
और मुझे ये देख के बहुत खुशी हो रही कि इस फोरम पे लड़के और लड़कियां दोनों साथ में है, क्योंकि हमेशा बहुत बार ऐसे होता है जब हम बात करते हैं तो सिर्फ लड़कियां रहती है और लड़कों के लिए अलग सेशन होता है, पर एक्चुअली ये बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत जरूरी है कि सभी को पता होना चाहिए कि नॉर्मली प्यूबर्टी और एडोलेसेंस में क्या चेंजेस होते हैं लड़कियों में और लड़कों। तो मैं इनिशियली थोड़ी सी लड़कियों के बारे में बात करूंगी और फिर डॉक्टर कमलाकर देवगरे विल फोकस ऑन द बॉयज। सो मैं प्रेजेंटेशन शुरू करना चाहती हूँ। जस्ट शेयर माई स्क्रीन। आई होप माई स्क्रीन इज विजिबल टू एवरीबडी। सबको दिख रहा है मेरा स्क्रीन? यस मैम, इट इज विजिबल। सो गुड आफ्टरनून टीचर्स एंड स्टूडेंट्स एंड डियर फ्रेंड्स। ये हमारा जो एडोलेसेंस वाला इनिशिएटिव है, तो हम लोगों का वाई आर वी टॉकिंग अबाउट इट, पहले थोड़ा सा उसके बारे में बात करते हैं। जो हमारी ऑल इंडिया फेडरेशन ऑफ ऑब्स्टेट्रिक्स एंड गायनेकोलॉजी है, फॉक्सी, उन्होंने ये सोचा कि पूरे देश भर में, ऑल ओवर द कंट्री, हमको ये ऐसे छोटे छोटे सेमिनार्स और टॉक्स देना है एंड आप लोगों के साथ इंटरेक्ट करना है, ताकि आपके मन में कुछ डाउट हो या कोई शंका हो या इन्फॉर्मेशन आपको नहीं मिल रही है तो हम उसको पूरी कर सके। तो ये एक फॉक्सी का इनिशिएटिव है और हम जो है नागपुर ऑब्स्टेट्रिक्स और गायनेकोलॉजिकल सोसाइटी, हम लोग भी इसमें बहुत एंथुजियास्टिकली शामिल हो रहे हैं। सो शुरुआत करते हैं एडोलेसेंस ने क्या। दिस इज अ वेरी ब्यूटीफुल पीरियड जहाँ पे एक चेंज होता है, यू नो, जो छोटा लड़का या लड़की चेंज होकर एडल्ट बनते हैं, तो उनमें हम लोग अगर देखेंगे तो फिजिकली चेंजेस दिखते हैं, साइकोलॉजिकल चेंजेस दिखते हैं, मतलब आपको मेंटली आप में बहुत फर्क दिखेगा। एंड एक्चुअली ये एज में लोगों को लगता है कि अभी तो मैं बड़ी हो गई हूँ एंड आई नाउ नो एवरीथिंग, ऐसे आपको लगता है, पर शायद कुछ कुछ चीजों में आपको और थोड़ी जानकारी लेने की जरूरत है। काफी सारे नए आदतें और बिहेवियर बदलते हैं, न्यूट्रिशन और डाइट में चेंजेस आपको दिखेंगे, सेक्सुअल चेंजेस दिखते हैं। लड़कियों में सबसे इंपॉर्टेंट और विजिबल चेंज है मेंस्ट्रुएशन, पीरियड्स का शुरुआत होना, और इस पीरियड में हमको कैसे हमारा हेल्थ और हमारा फिटनेस की तरफ ध्यान देना चाहिए, ये भी जानकारी देना बहुत जरूरी है। सो व्हाई डू बॉयज एंड गर्ल्स नीड स्पेशल केयर, इस उम्र में क्यों स्पेशल केयर की जरूरत है? जैसे डॉक्टर अलका और दीप्ति ने बोला कि थोड़ा सा नॉलेज की गड़बड़ी हो सकती है, शायद आपके पास जो नॉलेज है वो करेक्ट नॉलेज नहीं होगा, या आप आपके फ्रेंड्स या आपके कजिन या किसी से बात करते हो तो उन्होंने जो आपको नॉलेज दिया हो, मे बी दैट मे नॉट बी करेक्ट। सेकेंडली, इन दिस एज इट इज ऑल्सो पॉसिबल कि आप कुछ गलत बिहेवियर्स आप अडॉप्ट करें, या कुछ गलत हैबिट्स या रिस्क टेकिंग बिहेवियर आप बिकॉज ऑफ योर फ्रेंड्स या बिकॉज ऑफ योर सराउंडिंग कंपनी आपने भी अगर उसको इंकल्केट किया, तो ये आपके पूरे लाइफ में, यानी पूरी जिंदगी पे ये इसका इम्पैक्ट होता है। तो इसी उम्र में इसको करेक्ट करना बहुत जरूरी है। और इन दिस एज ऑल्सो न्यूट्रिशनल जो डेफिसिट्स है उसको करेक्ट करना इंपॉर्टेंट है। थोड़ा सा हम लोग बाद में देखेंगे क्यों, क्योंकि इस उम्र में थोड़े से एनीमिया, या हमारे देश में देखा गया कि स्पेशली लड़कियों में एनीमिया या खून की कमी बहुत कॉमन है, कैल्शियम डेफिशिएंसी कॉमन है, विटामिन डेफिशिएंसी कॉमन है, तो इस उम्र में इसको करेक्ट करेंगे तो आगे जब आप एडल्ट्स बनोगे तो उसकी वजह से तकलीफ नहीं होगी। एंड सबसे इम्पोर्टेंट ये और एक पार्ट है, एडोलेसेंट सेक्सुअलिटी, मतलब सेक्स क्या होता है, रिप्रोडक्शन क्या होता है, और हमने कैसे मतलब संभल के इस उम्र में कदम रखना चाहिए, डिसीजन लेना चाहिए, ये भी जानकारी लेना बहुत इंपॉर्टेंट है। WHO ने भी बोला है कि हम लोगों ने, सभी ने हमारे एडोलेसेंस, यानी आप लोगों की जनरेशन की तरफ बहुत ज्यादा ध्यान देना चाहिए, क्योंकि आप हमारे फ्यूचर हो, और अगर आप आज हेल्दी रहोगे और आप आज थोड़े अवेयर रहोगे तो आगे जब आप एडल्ट बनोगे तो यू विल बी ऑल्सो, यू नो, यू विल बी अ पार्ट ऑफ अ हेल्दी सोसाइटी, और फ्यूचर में जब आप एडल्ट बन के बच्चों, जब आपके बच्चे रहेंगे तो उनको भी आप सही जानकारी दे पाओगे। तो इसलिए हम लोग एडोलेसेंस के साथ अभी से ही ये बात करते हैं। सभी के मन में सवाल आता होगा, है ना, एडोलेसेंस में मेरे बॉडी में ये चेंजेस क्यों हो रहे हैं? कुछ कुछ चेंजेस हमको पसंद है, पर कुछ कुछ चेंजेस हमको शायद थोड़ा सा अपनाने में टाइम भी लगता है। और वॉट आर पीरियड्स स्पेशली गर्ल्स में, तो थोड़ा सा देखते हैं कि व्हाट इज, व्हेन डू द, व्हेन डज दिस चेंज स्टार्ट हैपनिंग। लड़कियों में जब वो 8 या 10 साल के रहते हैं तब ब्रेस्ट बड का डेवलपमेंट बिगिनिंग हो जाता है, फिर 9 to 14 years के बीच में प्यूबिक हेयर या यू नो अंडर आर्म्स में हेयर आना, बाल आना, ये दिखता है। 10 to 14 years के बीच में हाइट बढ़ती है। अगर आप देखेंगे कि आप मे बी कभी 7th standard के समर वेकेशन के बाद आप आओगे 8th standard में, तो एकदम लड़कियों की हाइट बढ़ी हुई रहती है और लड़कों का उतना नहीं, लड़कों का थोड़ा सा 1-2 साल बाद होता है। तो देयर इज अ सडन ग्रोथ स्पर्ट, हाइट बढ़ती है,
फिर गर्ल्स में जनरली 9 years to 15 years के बीच में पीरियड्स की शुरुआत हो सकते हैं, पीरियड्स आना यानी हर महीने में जो ब्लीडिंग होता है, मेंस्ट्रुअल ब्लीडिंग, उसको हम पीरियड्स बोलते हैं, बॉडी और एडल्ट यू नो स्ट्रक्चर आपको मिलता है। तो फीमेल जेनिटल ट्रैक के बारे में थोड़ा सा जानकारी मैं दे दूंगी। यूट्रस एक ऐसे फिस्ट साइज ऑर्गन है जो पेट के निचले भाग में आपको मतलब दिखने में रहता है, एंडोमेट्रियम बोलते हैं, जहाँ पे मेरा कर्सर दिख रहा है, एंडोमेट्रियम हम लोग बोलते हैं। ये लेयर हर महीना पीरियड्स के दौरान ब्लड के साथ में शेड होता है, नीचे आता है, और यूट्रस के आजू बाजू में दोनों जो जो व्हाइट स्ट्रक्चर्स है इसको ओवरीज बोलते हैं, और हर महीना ओवरी से एक ओवम या एक अंडा निकल के ये फैलोपियन ट्यूब के तरफ होते हुए यूट्रस के अंदर जाता है। सो ये डिफरेंट पार्ट्स है, ये यूट्रस है, यूट्रस का निचली भाग को हम सर्विक्स बोलते हैं, ये वैजिना है, एंड यूट्रस के दोनों बाजू में ये फैलोपियन ट्यूब्स रहते हैं, और ट्यूब्स जहाँ पे खत्म होते हैं वहां पे ओवरी रहता है। तो जैसे मैंने कहा मेंस्ट्रुअल साइकिल ये बहुत इंपॉर्टेंट फिजियोलॉजिकल पार्ट है लड़कियों के लाइफ में, जो जनरली वो 10 या 11 years की होती है तब शुरू होता है। नॉर्मली महीने की 14th day 14वें दिन को एक अंडा निकलता है ओवरी से, और अगर वो फर्टिलाइज नहीं हुआ तो ओव्यूलेशन पीरियड्स आते हैं एट द एंड ऑफ द साइकिल। तो इसको दो फेजेस में डिवाइड किया गया है, एक प्रोलिफरेटिव फेज है और एक सिक्रेटरी फेज है। नॉर्मली पीरियड्स शुरू होती है लड़कियों में 11 से 14 की उम्र के बीच में, और जनरली ब्लीडिंग होता है 3 से 5 दिन, और हर 25 से 35 दिन के बीच में ये पीरियड्स आते हैं। इनिशियली पहले 2-3 साल पीरियड्स के शुरू होने के बाद में थोड़ा गड़बड़ हो सकता है, कभी लेट कभी जल्दी आ सकते हैं, कभी ज्यादा ब्लीडिंग हो सकता है, ये नॉर्मल है। और अगर कोई लड़की को 16 years तक यानी 16 साल की उम्र तक 16 साल की उम्र तक अगर पीरियड्स नहीं आए तो आपने डॉक्टर को कंसल्ट करना चाहिए। जनरली अगर आपकी माँ या आपकी बहनों को लेट पीरियड शुरू हुई है तो उस लड़की को भी लेट शुरू होने की शक्यता रहती है, और काफी चीजों का इम्पैक्ट भी पड़ता है पीरियड्स में। अगर एकदम आपका वजन बढ़ गया, वेट गेन हो गया, या वेट लॉस हुआ, या एग्जामिनेशन का स्ट्रेस है, या उससे आपकी पीरियड के ऊपर असर हो सकता है, तो उसके बारे में बहुत चिंता ना करें, वो अपने आप 1-2 महीने में ठीक हो जाएगा। अभी एडोलेसेंस में क्या क्या प्रॉब्लम्स देखते हैं हम लोग, ये थोड़ा सा एक शॉर्ट में बताऊंगी। जनरली काफी सारे लोगों को टेंशन रहता है हाइट बढ़ने की, हाइट नहीं बढ़ रही है, तो आपको मैं बताऊं कि फ्रॉम द एज ऑफ एडोलेसेंस शुरू होने से एडल्ट होने तक यू हैव एन अपॉर्चुनिटी फॉर इंक्रीज इन योर हाइट, एंड सर भी बताएंगे बाद में कि आपके पेरेंट्स की हाइट के हिसाब से आपका हाइट होगा। एंड वेट, आजकल ये देखा गया कि बहुत ज्यादा वेट प्रॉब्लम है, इन द सेंस कि वेट ज्यादा रहता है, यानी ओबेसिटी का प्रिवलेंस हमारे सोसाइटी में बहुत ज्यादा है अमंग एडोलेसेंस, तो उसको कम कैसे रखना, आपको हेल्दी कैसे रहना है। पीरियड्स के प्रॉब्लम जैसे कि पीरियड लेट आना नहीं आना, ये या बहुत ज्यादा ब्लीडिंग होना। स्किन प्रॉब्लम्स होते हैं जैसे पिंपल्स, कभी कभी ब्लैक पैचेस, काला काला पैचेस स्किन पे आना, एंड आजकल ये भी बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है कि डिप्रेशन एंग्जाइटी ये बच्चों में बढ़ गया है, स्पेशली अमंग टीनेजर्स, एंड ऑफकोर्स सम डिजीजेस एज वेल। ईटिंग डिसऑर्डर्स जैसे कि एनोरेक्सिया, एनोरेक्सिया ने हमको दुबला रहना, इसलिए हम लोग खाना नहीं खाएंगे, या बुलिमिया, बुलिमिया मतलब खाना खा के बाद में जाके उसको पूरा निकालना, उल्टी करना ताकि वजन ना बढ़े, या बिंज ईटिंग, ये सब चीजें भी देखा गया है। साइकोलॉजिकल चेंजेस भी जैसे मैंने जैसे सबने डॉक्टर्स ने शुरुआत में बोला है कि हम हमारे इस उम्र में ऐसा होता है कि मम्मी पापा जो भी बोलते हैं हमें वो पसंद नहीं आता है, और हमको लगता है कि अभी तो मैं बड़ा हो गया हूँ या मैं बड़ी हो गई हूँ और मुझे तो सब समझ में आता है, फिर भी मेरे मम्मी पापा मुझे बच्चों के जैसे ट्रीट करते हैं। तो ये और यहाँ पे ऐसा भी होता है कि हम लोग फ्रेंड्स से ज्यादा क्लोज हो जाते हैं, और फ्रेंड्स की बातें हमको ज्यादा अच्छी लगती है और हम उनका ज्यादा सुनते हैं, और हमारे पेरेंट्स या घर वालों के तरफ हमारा थोड़ा एक अलग एटीट्यूड होता है। तो इसकी वजह से कुछ मिसलीडिंग इन्फॉर्मेशन या मिसलीडिंग डिसीजंस हम लोग ले सकते हैं जो हमारे जिंदगी में पूरी जिंदगी पे इम्पैक्ट कर हो सकता है। एंड सेकेंडली आजकल सभी के पास फोन है, आई एम श्योर आप सभी के पास फोन है, फोन की वजह से आप इंटरनेट को एक्सेस कर पाते हो कभी भी, और उसकी वजह से ये भी होता है कि बिकॉज वो मेच्योरिटी नहीं है कि कौन सा इन्फॉर्मेशन सही है कौन सा इन्फॉर्मेशन गलत है, हम लोग गलत को सही मान सकते हैं, एंड इसकी वजह से वी माइट फेस सम प्रॉब्लम्स। पढ़ाई की टेंशन को सभी को रहता है, पढ़ाई क्लासेस अटेंड करने का टेंशन,
और मुझे पता है कि अभी पैंडेमिक में वेबिनार्स का टेंशन कि दिन भर आपको एक स्क्रीन के सामने बैठना है, उसकी वजह से आंखों का दुखना, बोर्डम होना, इंटरेस्ट कम होना, ये भी कॉमन है। ऊपर से कॉम्पिटिशन बहुत बढ़ गया है कि मेरे फ्रेंड को अच्छे मार्क्स मिले हैं, मुझे नहीं मिला, या कोई एग्जाम को मुझे एग्जाम के लिए तैयारी करनी है और वो हो नहीं पा रहा है, कॉन्सेंट्रेशन नहीं हो पा रहा है, फोकस नहीं आ रहा है। और अभी आगे आपके सबके मन में कुछ ना कुछ होगा कि आगे जाके आपको क्या बनना है, तो उसके बारे में एंग्जाइटी कि वो हो सकेगा या नहीं, ये सारे एजुकेशनल प्रॉब्लम्स पाए गए हैं अमंगस्ट यंग पीपल। और साथ ही में आई एम श्योर कि आपके सबके पेरेंट्स और मम्मी पापा बोलते होंगे कि दिन भर कंप्यूटर या टीवी के सामने बैठे रहते हो, मोबाइल खेलते रहते हो, बाहर जाके खेला करो। ये देखा गया कि एक्चुअली अगर दिन में आप 2 घंटे से ज्यादा कोई भी स्क्रीन के सामने बैठोगी, दैट इज वन इम्पॉर्टेंट फैक्टर फॉर ओबेसिटी, यानी आपका वेट ज्यादा रहने का ओबेसिटी रहता है। और बिकॉज हम लोग स्पोर्ट्स और फिजिकल एक्टिविटी नहीं करते हैं, उसकी वजह से हमारा एनर्जी और एंथुसियाज्म भी कम होता है। साथ ही में हम लोग हाई एनर्जी फूड खाते हैं, जैसे रेडीमेड फूड, पैकेज फूड, घर का खाना। जनरली बहुत सारे पेरेंट्स कंप्लेन करते हैं कि हमारे बच्चों को रोटी सब्जी दाल चावल ये चीजें पसंद ही नहीं है, उन्हें पिज्जा बर्गर ये ज्यादा पसंद है। तो बिकॉज ऑफ दिस, एक तो हम लोग ऑन वन लेवल हम लोग खाना थोड़ा सा हैवी कैलोरी वाला खा रहे हैं और एक्सरसाइज भी नहीं कर रहे, उसकी वजह से वेट गेन और ओबेसिटी के प्रॉब्लम्स बहुत बढ़ गए हैं। और ओबेसिटी के साथ साथ ये भी होता है कि वापस इट कैन बी अ कॉज फॉर डिप्रेशन एंड एंग्जाइटी, बिकॉज हम लोग सब अच्छा दिखना चाहते हैं ना हमारे फ्रेंड्स के सामने, वी वॉन्ट टू वेयर गुड क्लोथ एंड लुक गुड, एंड फॉर सम रीजन अगर हमारा वेट ज्यादा है सो देन वी फील डिप्रेस एंड एंग्जियस अबाउट दिस। एंड जैसे मैंने मेंशन किया, मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम्स तो है ही, जैसे साइकोसिस और बहुत सारे कुछ बच्चे दे ऑल्सो हैव दी सुसाइडल टेंडेंसीज, यू नो एक मन में फीलिंग आता है अभी कुछ नहीं हो सकता मेरा, अभी मेरे जिंदगी जीने का कोई मकसद ही नहीं है। प्लस प्री मैरिटल सेक्स, यंग एज में सेक्सुअल इंटरकोर्स में इंडल्ज करना, जिसकी वजह से कुछ इन्फेक्शन जिसे हम सेक्सुअली ट्रांसमिटेड इन्फेक्शन बोलते हैं ये भी एक्सपीरियंस करते हैं, प्रेगनेंसी एट एन अर्ली एज और अनसेफ अबॉर्शन, और कुछ आदतें जैसे स्मोकिंग, एल्कोहल और ड्रग अब्यूज। रोड एक्सीडेंट्स भी हमारे सिटी में और हमारे कंट्री में बहुत कॉमन है। टू व्हीलर्स अब चलाते वक्त अगर आप ध्यान से नहीं चलाते, और सबसे इम्पोर्टेंट ये देखा गया कि गाड़ी चलाते वक्त फोन पे बात करना ये बहुत डेंजरस है, इसकी वजह से रोड एक्सीडेंट्स और हेड इंजुरीज, जो सर को इंजुरी होता है, वो भी बहुत कॉमनली देखा गया है। सो ये सारे तो प्रॉब्लम्स हुए, तो एक हेल्दी और हैप्पी लाइफ के लिए क्या पैरामीटर्स होना चाहिए? नंबर वन इज हमारा बॉडी वेट हमारे रेंज के अंदर होना चाहिए, जैसे BMI हम लोग बोलते हैं वो, इट शुड बी इन द हेल्दी रेंज। स्ट्रेस के साथ हम लोग कैसे डील कर सकते हैं? स्ट्रेस तो सबकी जिंदगी में होता ही है, पर उसको कैसे टैकल करना, उसके साथ कैसे जीना, ये हमको पता होना चाहिए। साथ ही में हेल्दी डाइट, गुड क्वालिटी स्लीप, सुबह उठने के बाद इफ यू फील एनर्जेटिक एंड एंथुजियास्टिक दैट मीन्स यूर हेल्दी, ब्लिसफुल एटीट्यूड टूवर्ड्स एवरीबडी। ये थोड़ा सा डिफिकल्ट है ना एडोलेसेंस में, बिकॉज आपने भी देखा होगा कि अभी चिड़चिड़ापन ज्यादा होता है, किसी ने कुछ भी कह दिया तो गुस्सा बहुत जल्दी आ जाता है, मम्मी ने कुछ भी बोला तो मम्मी के ऊपर बहुत गुस्सा आ जाता है, ये एक फेज है बिकॉज हार्मोनल ये चेंज है, आप बच्चे से अब चेंज हो रहा है आपका बॉडी, आपका माइंड अभी एडोलेसेंस की तरफ, तो इस उम्र में हार्मोन्स का इम्पैक्ट भी बहुत रहता है, उसकी वजह से चिड़चिड़ापन, मूडीनेस ये भी बहुत कॉमनली दिखता है। और अगर कोई एडिक्शन ना रहे और कोई डिजीज नहीं रहा तो इट विल बी वेरी इजी फॉर अस टू बी अ हेल्दी एंड हैप्पी लाइफ। तो गर्ल्स में ये देखा गया कि एनीमिया, जैसे मैंने बोला कि हीमोग्लोबिन कम रहना या ब्लड का कम रहना, और PCOS, ये 2-3 बहुत कॉमनली देखते हैं हम लोग, जैसे हम लोग सभी डिस्कस करते हैं कि 15 या 20 साल पहले हमारे प्रैक्टिस में हार्डली महीने में 1 या 2 लड़कियां आती थी हमारे पास विद PCOS या मेंस्ट्रुअल प्रॉब्लम्स, पर अभी हम लोग देखते हैं कि ऑलमोस्ट एवरी डे हम लोगों को कोई ना कोई मतलब वी गेट पेशेंट्स विद कंप्लेंट्स ऑफ PCOS। तो एनीमिया मतलब क्या? इसमें ब्लड सेल्स, रेड ब्लड सेल्स हमारे बॉडी में कम रहते हैं, हीमोग्लोबिन हमारे बॉडी में कम होता है, सो हमारे बॉडी में हीमोग्लोबिन की बहुत जरूरत है, बिकॉज ब्लड हेल्प्स, दीज सेल्स हेल्प कैरी ऑक्सीजन टू डिफरेंट ऑर्गन्स ऑफ द बॉडी। एंड व्हाट आर द सिम्टम्स? अगर आपको एनीमिया है तो क्या सिम्टम्स है? हमेशा ऐसा थका थका जैसे लगना, कभी कभी सर दर्द करना, पढ़ाई में आपको कॉन्सेंट्रेशन करने में दिक्कत होती है, ऐसे मतलब ये ध्यान ही नहीं लगता है, नेल्स ब्रिटल होना यानी आपके नाखून बहुत इजीली टूट जाते हैं, मुंह अगर आपका टंग एग्जामिन किया तो सोरनेस रहता है, जब भी आप कुछ तीखा खाते हो तो वो जलता है, एंड अगर आप
फास्ट वॉकिंग करोगे या भागोगे तो आपको आपकी सांस फूलती है, शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ, दीज आर सम ऑफ द सिम्टम्स ऑफ एनीमिया. अगर आपको लगता है कि आपको एनीमिया है या आप ये इसमें से कोई भी सिम्टम्स आपने एक्सपीरियंस किया हो तो आप डॉक्टर के पास जाके आपका हीमोग्लोबिन चेक कर सकते हो. और ऑफकोर्स पेल स्किन, मतलब स्किन पेल दिखता है, ये देखिए कंपेरिजन, पिंक होना चाहिए नॉर्मली तो ये व्हाइटिश दिखता है. क्या होगा अगर एनीमिया है तो? आपने कोविड में सुना ही होगा कि एनीमिया होने से यू आर मोर प्रोन टू इन्फेक्शंस, स्पेशली चेस्ट इन्फेक्शंस एंड ऑर्गन डैमेज. ग्रोथ और डेवलपमेंट डिले होता है, आपकी हाइट जितना होना चाहिए, आपका डेवलपमेंट जितना होना चाहिए फिजिकल और मेंटल, वो नहीं होता है. एंड प्रेगनेंसी में डिलीवरी बिफोर टाइम. तो इसको हम लोग काउंटरैक्ट कैसे करते हैं? सबसे इंपॉर्टेंट यानी हमारे डाइट में आयरन और प्रोटीन रिच फूड रहना बहुत जरूरी है. अगर आप वेजिटेरियन है तो यू शुड सी टू इट कि ग्रीन वेजिटेबल्स आपके डाइट में है, अलग अलग प्रकार के दाल और पल्सेस जैसे कि चना छोले ये सब आपके फूड में रोज आपने खाना चाहिए. ड्राई फ्रूट्स जैसे पिस्ता, बादाम, अखरोट, ये दीज आर वेरी गुड सोर्सेज ऑफ आयरन. साथ ही में गुड़, गुड़ और शेंगदाना, ये बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन क्योंकि शेंगदाना में प्रोटीन होता है और गुड़ में आयरन होता है. सो गुड़ और शेंगदाना के लड्डू अगर आप खा सकते हो तो दिस इज अ वेरी गुड सोर्स ऑफ आयरन. साथ ही में प्रोटीन्स भी लेना चाहिए बिकॉज हीमोग्लोबिन में दोनों इंपॉर्टेंट है. विटामिन सी फॉर फ्रूट्स, फ्रूट्स जिसमें विटामिन सी हो क्योंकि विटामिन सी से आयरन अब्सॉर्ब होता है. प्रोटीन्स एंड आयरन सोर्स, प्रोटीन्स का सोर्स वेजिटेरियंस में है पनीर, सोया इत्यादि, और एंड ऑफकोर्स अलग अलग प्रकार के कड़धान्य, कड़धान्य जो हम बोलते हैं ना जैसे मूंग, मटकी, चना. एंड नॉन वेजिटेरियंस एग्स, फिश या चिकन ले सकते हैं. तो ये दे आर ऑल वेरी गुड सोर्सेज ऑफ आयरन एंड प्रोटीन. तो आपके डाइट में ये सबका रोज होना जरूरी है. अगर इस सारी चीजों से भी आपका हीमोग्लोबिन कम है और अगर 9 से भी नीचे आपका हीमोग्लोबिन, तो डॉक्टर्स आपको टैबलेट्स या सिरप भी प्रिस्क्राइब कर सकते हैं और इन रेयर केसेस कभी कभी हम लोग इंजेक्शन भी देते हैं. तो इस उम्र में स्पेशली जब आप ग्रो कर रहे हो तो ये एक बैलेंस रहना बहुत जरूरी है कि आपका डाइट शुड बी बैलेंस्ड, जिसमें सारी चीजें आपके डाइट में होनी चाहिए और साथ ही में एक्सरसाइज भी उतना इंपॉर्टेंट है. तो एटलीस्ट रोज 30 मिनट to 60 मिनट्स का एक्सरसाइज आपके लिए जरूरी है. इसमें अलग अलग प्रकार की एक्सरसाइजेस आप कर सकते हो जैसे कि एरोबिक एक्टिविटीज, रनिंग, जंपिंग, स्किपिंग, स्विमिंग या इवन योगा एंड वेट ट्रेनिंग. वेट ट्रेनिंग भी आजकल इट इज एडवोकेटेड इवन अमंग यंग पीपल. वेट ट्रेनिंग से क्या होता है, इट इज ईजी टू मेंटेन अ बॉडी वेट. जो एकदम बॉडी वेट का फ्लक्चुएशन होता है वो वेट ट्रेनिंग से कम होता है. एंड इसको जो एंड स्पेशली अगर आपको वेट कम करना है तो आपको ये सारे एक्टिविटीज करना बहुत जरूरी है. एटलीस्ट 60 मिनट्स एवरी डे. हम लोग रोज खाना तो खाते ही है तो हमने रोज एक्सरसाइज भी करना चाहिए. हाँ अभी स्कूल्स भी बंद है और लॉकडाउन पे लॉकडाउन कभी ना कभी शुरू ही रहता है तो आप घर में कर सकते हो या घर के बाहर आपके पार्क या गार्डन होगा या फ्रेंड्स के साथ ही में फ्रेंड्स मिलके स्किपिंग, रनिंग, जंपिंग या गेम्स खेल सकते हो. गेम्स खेलना भी बहुत अच्छा तरीका है टू मेंटेन योर वेट, यू नो, जैसे कि बास्केटबॉल या फुटबॉल या कबड्डी, खो खो. सो ऑल दीज गेम्स आर ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट एंड यू शुड बी, मतलब हर किसी ने एक या दो गेम्स तो भी खेलना ही चाहिए. इससे आपको नॉट ओनली फिजिकली आपका वेट तो कंट्रोल में रहता ही है, आप खुश भी रहते हो. यू नो एक्सरसाइज से एंडोर्फिन्स रिलीज होते हैं. एंडोर्फिन्स आर द फील गुड हॉर्मोन्स इन आर बॉडी. तो वो रिलीज होने से आपको मेंटली भी स्ट्रेस भी कम होता है. उसके बाद ये भी देखा गया कि एक्सरसाइज करने के बाद अगर आप पढ़ाई करोगे तो आपका मतलब आपके रिजल्ट्स, आपका जो मेमोरी है वो भी इम्प्रूव होता है. बिकॉज एक्सरसाइज से बॉडी के हर ऑर्गन को ज्यादा खून जाता है, ज्यादा ऑक्सीजन जाता है. तो इवन आर ब्रेन फंक्शंस वेरी वेल आफ्टर एक्सरसाइज. सो आप देखना कि एक्सरसाइज करने के बाद अगर आप पढ़ाई करोगे तो आप ज्यादा याद रख पाओगे. सो एक्सरसाइज जैसे मैंने मेंशन किया है डिफरेंट टाइप्स ऑफ एक्सरसाइजेस आप कर सकते हो, डांसिंग, साइकिलिंग, स्विमिंग, स्पोर्ट्स या आउटडोर्स में भी आप एक्सरसाइज करोगे दिन में तो उससे और एक ये भी फायदा होता है कि हम लोगों को विटामिन डी मिलता है. क्योंकि ये देखा गया कि हमारे बच्चों में कैल्शियम और विटामिन डी की भी कमी होती है. तो कैल्शियम की कमी पूरी करने के लिए मिल्क और मिल्क प्रोडक्ट्स और कैल्शियम सप्लीमेंट्स भी ले सकते हैं. साथ ही में अगर बाहर एटलीस्ट 15 या 20 मिनट आप खेलोगे तो विटामिन डी भी आपको मिलेगा, तो उससे आपके बोन्स भी स्ट्रांग होंगे. दूसरा मैंने प्रॉब्लम बताया था पीसीओएस. पीसीओएस मतलब जो अंडाशय मैंने आपको शुरुआत में दिखाया था वहां पे हर महीना ओव्यूलेशन होने के बजाय वहां पे छोटे छोटे पानी भरे हुए फुगे जैसे सिस्ट बनते हैं जिसकी वजह से ओव्यूलेशन होता नहीं है.
इसकी वजह से लड़कियों में मेंस्ट्रुअल प्रॉब्लम्स होते हैं, जैसे पीरियड्स, डिलेड पीरियड्स आना, उनका वेट गेन होता है, वेट नॉर्मल से बहुत ज्यादा बढ़ जाता है। थर्ड इन्हें बाल आना, फेस पे बाल, यानी हिर्सुटिज्म हम लोग बोलते हैं, दैट इज द ग्रोथ ऑफ हेयर ओवर द फेस एंड ऑल्सो ब्लैक पैचेस, पिगमेंटेशन ओवर द फेस, नेक, बैक एक्सेट्रा। सो ये सब, ये पीसीओएस इसलिए बढ़ गया है बिकॉज हमारा लाइफ अगर हेल्दी नहीं रहा तो हम लोग प्रोन होते हैं, हमारा शक्यता बढ़ता है कि हमें भी पीसीओएस हो। एंड पीसीओएस में ये भी देखा गया कि सर पे बाल कम होते, बॉडी में बाल ज्यादा आते हैं एंड सर पे बाल कम होते। दिस हैपेंस बिकॉज ऑफ इंक्रीज लेवल्स ऑफ द मेल हार्मोन टेस्टोस्टेरोन इन द फीमेल्स, मतलब मेल हार्मोन्स नॉर्मली जो कम मात्रा में पाई जाती है पीसीओएस में वो बढ़ जाते हैं बिकॉज ऑफ हार्मोनल इम्बैलेंस, एंड उसकी वजह से सर के बाल झड़ते हैं और बॉडी पे बाल ज्यादा आते हैं। एंड शादी होने के बाद देयर माइट हैव अ प्रॉब्लम इन कंसीविंग, जो बिकॉज ओवुलेशन नहीं हो रहा है इसलिए। एंड अगर ये हमने हैंडल नहीं किया और इसको हमने करेक्ट नहीं किया तो जब आप एडल्ट होंगे तो आपका चांस बढ़ता है कि आप डायबिटीज या हार्ट डिजीज से सफर कर सकते हैं और कुछ कैंसर्स जैसे कि कैंसर एंडोमेट्रियम। सो इसको कैसे हैंडल करना चाहिए? अगर आपकी माँ या आपकी बहन या क्लोज फीमेल रिलेटिव को पीसीओएस है तो आपको भी पीसीओएस होने की शक्यता है, तो आपने पहले से आपका हेल्थ लाइफस्टाइल एकदम हेल्दी रखना चाहिए, विच इंक्लूड्स अ हेल्दी डाइट एंड ऑल्सो अ हेल्दी एक्सरसाइज स्केड्यूल। एंड मेन ट्रीटमेंट भी इसका लाइफस्टाइल मैनेजमेंट ही है। अगर किसी लड़की को पीसीओएस हो तो हम लोग उनको पहले दवाई नहीं देते, सबसे पहले हम लोग काउंसलिंग करते हैं कि आपके लाइफस्टाइल कैसे चेंज कर सकते हैं ताकि आपको ये प्रॉब्लम से हल मिल सकता है। उसके साथ ही में देर आर सम वेरी गुड मेडिसिन, आजकल बहुत इफेक्टिव मेडिकेशन भी है जो हम आपको प्रिस्क्राइब कर सकते हैं टू हैंडल दिस प्रॉब्लम। एंड सबसे इम्पोर्टेंट है पीसीओएस, ये एक डायग्नोसिस सुन के एकदम डरना नहीं चाहिए, कोई पैनिक नहीं होना चाहिए। इनफैक्ट सोनोग्राफी हम लोग आजकल एडवाइस भी नहीं करते हैं लड़कियों में, क्योंकि ये एक लाइफ स्टाइल प्रॉब्लम है और इसका ट्रीटमेंट भी लाइफ स्टाइल से ही होता है। सो अगर आपको कुछ इनमें से कोई भी सिम्टम्स है, स्पेशली लड़कियों को, जैसे कि इन डिलेड पीरियड्स, कम ब्लीडिंग होना, फेस पे बाल आना या ब्लैक कलर का पिगमेंटेशन होना, इवन वेट गेन नॉर्मल से ज्यादा, एकदम से वेट बढ़ गया, 3 या 4 मिनट में एकदम वेट गेन हुआ, ये सब अगर आपको अपने एक्सपीरियंस किया हो तो आपने एक गायनेकोलॉजिस्ट को कंसल्ट करना चाहिए। एडोलेसेंट पीरियड में ये भी इंपॉर्टेंट है चेक करना कि बचपन में जो आपने वैक्सीनेशन, आप सबको टीके तो लगे ही होंगे ना बचपन में, तो उसमें से कुछ छूट गया है क्या, वॉज इनकम्प्लीट है क्या, तो इसको भी कम्प्लीट करना चाहिए। लड़कियों में स्पेशली ये कैंसर सर्विक्स के अगेंस्ट वैक्सीन है। मैंने आपको शुरुआत में एक फोटो दिखाया था जिसमें यूट्रस का निचला भाग, हम उसे सर्विक्स बोलते हैं, तो ये अभी प्रूव हो गया है कि ये कैंसर जो है, सर्वाइकल कैंसर, इज बिकॉज ऑफ अ इन्फेक्शन, एक HPV वायरस नाम के इन्फेक्शन की वजह से ये कैंसर होता है। तो ये प्रिवेंट अगर हमको करना है तो वैक्सीनेशन लेना चाहिए। कैंसर सर्विस के अगेंस्ट वैक्सीन अवेलेबल है, उसके 2 या 3 डोजेस आपको लेना पड़ेगा डिपेंडिंग ऑन योर एज। अगर 14 साल की उम्र के पहले अगर आपने वैक्सीन लिया तो आपको 2 डोजेस लेने पड़ेंगे, और अगर आफ्टर 14 इयर्स आपने लिया तो अप टू दी 26 इयर्स आप ये वैक्सीन ले सकते हैं। शादी या सेक्सुअल इंटरकोर्स होने के जितना जल्दी, जितना पहले आप लेंगे तो उतना ज्यादा इफेक्टिव रहता है ये वैक्सीन और उतना ज्यादा आपको इम्यूनिटी मिलती है। तो अगर आपने ये वैक्सीन नहीं लिया हो तो प्लीज आपके मम्मी या आपके पेरेंट्स से बात कीजिए अबाउट दिस वैक्सीनेशन, एंड एवरी गर्ल, ईच एंड एवरी गर्ल शुड गेट दिस वैक्सीनेशन। द लास्ट पार्ट ऑफ माय प्रेजेंटेशन इंक्लूड्स इश्यूज इन सेक्सुअलिटी। व्हाट इज सेक्स, व्हाट इज रिप्रोडक्शन? आई थिंक आप लोग 8th या 9th स्टैंडर्ड में आपने रिप्रोडक्शन, रिप्रोडक्टिव सिस्टम के बारे में पढ़ा ही होगा कि हाउ बेबीज आर मेड। तो बट द थिंग इज, अभी आपके पास नॉलेज है, आपके पास इंफॉर्मेशन है, पर इससे क्या गड़बड़ हो सकती है? इफ वी इंडल्ज इन सेक्सुअलिटी एट एन अर्ली एज, वी आर एक्चुअली पुटिंग आवरसेल्फ टू रिस्क फॉर मेनी अदर कॉम्प्लिकेशन दैट मे अकर। एंड ये इम्पोर्टेंट है जानना कि ये तो नॉर्मल है ना, अभी इस उम्र में लड़कियां अट्रैक्ट होने वाले लड़कों की तरफ एंड वाइस वर्सा, दिस इज नॉर्मल। बट इसके ऊपर एक्ट करना एट दिस एज व्हेन यू डोंट हैव कंप्लीट नॉलेज, दिस कैन बी डेंजरस। जैसे अभी आप लोग सपोज 9th स्टैंडर्ड के बच्चे हैं, मैंने एकदम से आपको बोला कि अभी आपको 12th स्टैंडर्ड का एग्जाम देना है, तो क्या आप दे पाओगे? एंड हमारे देश में आपको तो पता है कि गाड़ी चलाने के पहले आपको लाइसेंस चाहिए, है ना, 18 ईयर्स के बाद ही आप गाड़ियां चला सकते हैं, तो उसके पहले आपको एक लाइसेंस लेना पड़ता है, उसके लिए आपको पहले पढ़ना पड़ता है, उसके बारे में जानना पड़ता है, फिर आपको गाड़ी चलाने का लाइसेंस मिलता है। वैसे ही हमारा बॉडी भी है,
अगर आपको लगता होगा कि आपको इन्फॉर्मेशन है पर फिर भी आपका बॉडी अभी तक मेच्योर हुआ नहीं है, आपका माइंड अभी तक मेच्योर हुआ नहीं है। बहुत बार हमको ये डिसीजन मेकिंग में भी प्रॉब्लम होता है कि हम जो कर रहे हैं वो सही है या गलत है। इसलिए इस उम्र में जानकारी, बिना जानकारी लिए कोई भी एक्शन प्लान करना ये आपके लिए हानिकारक हो सकता है। सो यू स्टिल नीड टू अचीव दैट इमोशनल मेच्योरिटी बिफोर यू टेक एनी डिसीजन टू गेट फिजिकली इन्वॉल्व, फिजिकल इन्वॉल्वमेंट विद अनदर बॉय और गर्ल। सो क्या डेंजर्स होते हैं? टू मेन डेंजर्स है, वन इज प्रेगनेंसी एट अ यंग एज, बिफोर द एज ऑफ 18 प्रेगनेंसी होना, एंड दूसरा इज कॉन्ट्रैक्टिंग सम डिजीजेस। डिजीजेस कौन से होते हैं? जो सेक्स के दौरान होते हैं, अगर हमने प्रिकॉशन नहीं लिया तो ये पूरी लंबी लिस्ट है। इसमें कुछ कुछ डिजीजेस आर ट्रीटेबल, उनको ट्रीटमेंट है, पर कुछ कुछ डिजीजेस आर नॉट ट्रीटेबल। आपने HIV का नाम तो सुना ही होगा, एक बार आपको HIV इन्फेक्शन हुआ है तो आप उसे ट्रीट नहीं कर सकते, अभी कोई भी ट्रीटमेंट मिला नहीं है। वैसे हिपेटाइटिस बी नाम का भी एक इन्फेक्शन है जो आपके लिवर को इफेक्ट करता है, वो भी ट्रीटेबल नहीं है। सो इट इज ऑलवेज बेटर टू बी कॉशियस, यू नो, प्रिवेंशन ईजी है, क्योर कभी कभी बहुत कॉस्टली हो सकता है, कभी कभी वो क्योर कंप्लीट नहीं हो सकता है, और किसी किसी डिजीज में क्योर नहीं होता। इसलिए इट इज वेरी इंपॉर्टेंट कि हमको अवेयर होना चाहिए कि हमने प्रोटेक्शन नहीं लेना चाहिए, प्रोटेक्शन लेना चाहिए। और दूसरा प्रॉब्लम है प्रेगनेंसी। आपको पता है कि पूरी दुनिया भर में आउट ऑफ 1000 गर्ल्स देर आर 76 एडोलेसेंट बर्थ्स इन आवर कंट्री, मतलब 76 आउट ऑफ एवरी 1000 गर्ल्स आर बिलो द एज ऑफ 19 व्हेन दे गेट प्रेग्नेंट, एंड दुनिया भर में ऑलमोस्ट 21 मिलियन गर्ल्स की प्रेगनेंसी होती है एट अ वेरी यंग एज। सो हमको लगता है कि एक्चुअली कुछ नहीं होगा, व्हाट हैपेंस इज व्हेन वी आर यंगर, हमको लगता है कि हाँ कुछ नहीं होगा, दूसरे लोगों के साथ होता है पर मेरे साथ नहीं होगा। बट प्लीज लेट मी टेल यू कि एज गायनेकोलॉजिस्ट हम लोग ऑलमोस्ट एवरी मंथ वी मीट विद गर्ल्स हु आर डेवेस्टेटेड, मतलब जो एकदम बहुत ही मेंटली अपसेट होते हैं बिकॉज दे आर प्रेगनेंट व्हेन दे डिड नॉट एक्सपेक्ट टू बी प्रेगनेंट। सो इट इज ऑलवेज बेटर कि हम लोगों ने बिफोर गेटिंग इन्वॉल्व कोई भी फिजिकल या मतलब रिलेशनशिप को आगे बढ़ाने के पहले हमको ये पता होना चाहिए कि हमने हमारा हमारा खुद का प्रोटेक्शन कैसे करना चाहिए। So this was in very short about the different changes of adolescence, different problems, and a little bit about how to take solutions. मतलब इसका solution क्या होना चाहिए? So the take-home message is health. जैसे WHO ने बोला है कि health includes physical, mental, family and social health. And इसमें हम सब साथ में हैं. You know, like आपके teachers, हम doctors, आपके parents, हम सब आपके साथ में हैं. आपके मन में कुछ भी doubt हुआ या कुछ भी आप फियर है आपके मन में, कोई चीज का डर लग रहा है, तो यू शुड ओपनली डिस्कस विद योर विद द एडल्ट्स इन योर ग्रुप। सेल्फ मेडिकेट करना अवॉइड कीजिए, कोई भी प्रॉब्लम रहा तो आपको फ्रेंड को पूछ के कोई भी दवाई मत लीजिए, इट इज ऑलवेज बेटर टू कंसल्ट अ प्रोफेशनल। एंड ऑल्सो इफ यू फीलिंग लो, अगर आपको लगता है कि रो फॉर मोर देन 2 वीक्स आपको अच्छा नहीं लग रहा है, आपको कुछ काम करने की इच्छा नहीं हो रही है, आपको डिप्रेशन के सिम्टम्स है, please consult your parents, please talk to your parents or your teachers and or your senior siblings, you know, aapke bada bhai, badi behan, ya cousin ho, to please open up and talk about it. Proper nutrition, exercise and a healthy mind are pillars of health. And of course, don't forget to check your vaccination schedule and get yourself vaccinated. Thank you so much for a patient hearing. In case you have any questions, you please feel free to post it in the chat box. Thank you once more. Thank you, madam. Thank you. It was an excellent talk. I really want to ask Kiranmayi and Siras, madam. Was it helpful, ma'am? Kiranmayi, ma'am, are you there? Yes, yes, ma'am. Very helpful and got many inputs, many new inputs. Thank you. Thank you so much. Thank you, Shantala ma'am. And now I invite our next speaker. Before that, I would request everyone, whosoever has any question about anything, please put your questions in the chat box. At the end of the second lecture, we shall be discussing all your problems and we shall be discussing all your questions. Thank you. So our next speaker is Dr. Kamlakar, sir. Dr. Kamlakar Devghare, sir, as I have already told, sir is a president of Adolescent Health Academy and a member of Association of Adolescent and Child Care in India. Sir will be talking about all the problems in boys now.
and I'm really very happy that on this platform, girls and boys are attending this program together. I welcome Dr. Devghare, sir. Sir? Kamlakar, sir? Sir, are you there? Yeah, I'm there. Yes, sir. I was not allowed to unmute myself. Now it is done. So at the onset, at the outset, I will thank NOGS for giving me the opportunity to give this lecture. और मैं डॉक्टर शंताला मैडम को पहली बार सुना आज, तो मुझे काफी आनंद हो गया, बहुत ही अच्छा लगा, an excellent lecture, और इतनी सादी भाषा में मैडम ने आपको समझाया है और उन्होंने मेरा पूरा काम ही आसान कर दिया, क्योंकि अभी मैडम ने पूरा वैक्सीनेशन से लेके काफी टॉपिक्स के ऊपर कवर किया है। अभी मेरा जॉब है कि मेल एडोलेसेंट्स में जो भी चेंजेस होने वाले हैं उसके ऊपर मुझे बात करना है। मैंने जैसे बताया कि अलका मुखर्जी मैडम, दीप्ति किरटकर मैडम, इन सबका मैं शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने मुझे मौका दिया है और मुझे बात करने के लिए यहाँ पे इन्वाइट किया। मैं हमेशा चाहूंगा कि एनओजीएस और एएच नागपुर इन लोगों ने मिलकर काम करे तो हम ज्यादा से ज्यादा ऑडियंस के पास पहुंच सकते हैं। जैसे कि सिराज मैडम यहाँ पर आई है तो हम लास्ट टाइम उनके स्कूल में एक प्रोग्राम लिया था एएच के तरफ से। सो बिफोर गोइंग स्टार्टिंग माय लेक्चर I would like to share my screen just for 1 minute. Is it visible, madam? My screen visible? Yes, sir. It is visible. Okay. Yes, sir. So, Adolescent Health Academy Nagpur, a sub-speciality chapter of Academy of Pediatrics and NOGS Nagpur, invite you for this talk. Association of Adolescent and Child Care in India. I'm also the member of this team. Now, I have selected topic like family life education. I have delivered this topic in many schools, and that's why I have chosen some part from this talk. Why family life education is necessary? Now, as we talk, हम लोग पहले sex education के बारे में ऐसा बोलते हैं। Sex education शब्द निकालने के तुरंत बाद लोगों की जो eyebrows है वो raising phenomena हो जाता है कि अभी ये डॉक्टर लोग क्या बात करने वाले। मैं आपको बता दूं कि मैं एक बार मोमिनपुरा में गया था और वहां पे स्कूल में लेक्चर देने के लिए गया, तो वहां पे जैसे ही मैंने मेरा लैपटॉप उनको दिखाया तो उनको काफी पसीने छूट गए वहां के टीचर्स को कि अभी सर क्या बोलने वाले। तो इसलिए हमने उसका नाम चेंज कर दिया, हमने बोल दिया कि उसको फैमिली लाइफ एजुकेशन हम इसका बात करेंगे। हम कोई सेक्स एजुकेशन की बात करते तो हम कोई सेक्स की एक्ट कोई उनको नहीं समझाते, हम उनको सेक्स सेफर सेक्स कैसा है उनके बारे में कहेंगे। अभी हम 8, 9, 10 स्टैंडर्ड के बच्चे हैं, अभी हम एडोलिसेंट बच्चे हैं और 13, 14, 15 इयर्स के बच्चे हैं। सो नाउ वी आर गोइंग टू मैच्योर सून और हमारे शरीर में बहुत सारे चेंजेस होने वाले हैं जो कि हार्मोनल चेंजेस है जो है हम आगे देखने वाले। तो इसके कारण हमें सेक्सुअल डेवलपमेंट भी हो रही और मैं किसी को सेक्स करने से स्टॉप नहीं कर सकता, लेकिन मैं उसको राइट सेक्स कैसे करना है, लीगल सेक्स कैसे करना है, कैसे खुद को प्रोटेक्ट करना है फ्रॉम सेक्सुअली ट्रांसमिटेड इन्फेक्शंस एसटीआईज, और जैसे मैडम ने बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक बताया, अपने को बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट बताया है कि तीन प्रेगनेंसीज बहुत इंपॉर्टेंट है। हम पेडियाट्रिशियन है, हम लास्ट 32 ईयर से प्रैक्टिस कर रहे हैं। मैं आपको बता दूं कि मेरे हॉस्पिटल में हर महीने में 2-3 लड़कियां ऐसी आती है जो 17-18 साल की है एंड नाउ दे आर अनमैरिड एंड दे आर प्रेगनेंट। नाउ देयर इज अ प्रॉब्लम क्योंकि ये खुद लड़की खुद मैच्योर नहीं हुई है, उसकी पूरी डेवलपमेंट नहीं हुई है और उसके पेट में दूसरा बच्चा है। मैं आपको एक बता दूं कि मैं मेड़घाट गया था
और मेड़घाट में मैं स्कूल में लेक्चर दे रहा था। मेड़घाट में ऐसा है कि आपको पता है कि ट्राइबल एरिया है, और वहां पे हम लेक्चर देने के लिए गए तो एक स्कूल में कुछ 20-25 स्टूडेंट थे, तो हमने 3-4 स्कूलों से बच्चे वहां पे बुलाए, डॉक्टर आशीष सातो के हम गए थे। वहां पर जब बच्चे आए तो मेरे सामने एक लड़की बैठी थी और उसके कंधे पे एक छोटा सा बच्चा था। माय गॉड, मैं मेरा लेक्चर दिया और उसके बाद मैंने पूछा कि बेटा ये लड़का किसका है, ये बेबी किसका है, तो बोले सर मेरा है। आई वॉज शॉक्ड, क्योंकि वो लड़की खुद 16-17 साल की होगी, उसके पहनने के कपड़े नहीं थे, फटे हुए कपड़े, और उसके पास एक छोटा बच्चा जो खुद की केयर नहीं कर सकते, और ये छोटा बच्चा उसके पास आ गया। इसीलिए आई हैव चोजन दिस टॉपिक कि हम मेरे बच्चों को मैं ऐसा सिखाऊं कि व्हाई फैमिली लाइफ एजुकेशन इज नेसेसरी। सो इट हैज बीन डेमोन्स्ट्रेटेड इन सर्वेस दैट मोर देन 70% पेरेंट्स एंड टीचर्स, यहाँ पे जो भी टीचर्स अवेलेबल है, नेवर डिस्कस्ड रिगार्डिंग सेक्स एजुकेशन विद देयर चिल्ड्रन एंड स्टूडेंट्स। इवन द साइंस टीचर्स डू नॉट टीच द पार्ट ऑफ मेल एंड फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम टू स्टूडेंट्स। मैं रायपुर गया था, छत्तीसगढ़ की राजधानी, और वहां पे मैं साइंस टीचर को बताया, वहां पे करीबन 600 स्टूडेंट्स थे, 600 स्टूडेंट्स थे, और उनके साथ मैं बात कर रहा था। मैं साइंस टीचर से पूछा कि मैडम हमने इनको फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट और मेल ट्रैक्ट सिखाई क्या, तो बोले सर हम नहीं सिखाते। बोले क्यों, बोले हमको शर्म आती। बोले व्हाट्स दिस, इट इज अ साइंस, यू मस्ट टीच देम, नहीं तो ये बच्चे जो है आपस में बात करते हैं और गलत उसका इस्तेमाल करते हैं, गलत नॉलेज लेते हैं, तो हम उनको करेक्ट नॉलेज देना चाहिए। इसके कारण क्या होता है, दिस लीड्स टू कंफ्यूजन इन द माइंड्स ऑफ चिल्ड्रन एंड ऑल्सो ड्यू टू पीयर ग्रुप डिस्कशन, एक दूसरे से बात करते हैं। मीडिया इम्पैक्ट, मीडिया इम्पैक्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। मैडम ने बोला स्क्रीनिंग टाइम कितना होना चाहिए, ओवरऑल स्क्रीनिंग टाइम, हमारा मोबाइल फोन बहुत ही यूजफुल है, लेकिन ओवर यूज कैन कॉज मेनी प्रॉब्लम्स। हम यहाँ पर सभी लैपटॉप पर है, सब लोग स्क्रीन पर है, लेकिन ये हम एजुकेशन पर्पज के लिए यूज कर, व्हाट्सएप, ट्विटर एंड वॉट नॉट, इसके कारण बहुत सारे प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रहे हैं। तो हमें हमारा टाइम जो है रेस्ट्रिक्ट करना चाहिए। बाद में पोर्न वीडियोस, इट हैज बीन डेमोन्स्ट्रेटेड दैट अबाउट 70% ऑफ चिल्ड्रन, स्कूल गोइंग चिल्ड्रन ऑफ यूर एज, दे आर हुक्ड टू पोर्नोग्राफिक लिटरेचर when they are performing their studies. और हमारे जो parents है, they are not computer savvy, they are not tech savvy. तो ये बच्चे क्या करते हैं, जैसे ही father, mother घर में आते हैं, तो वैसे ही वो अपने laptop में से history को delete कर देते हैं। फिर parents को नहीं समझता कि ये बच्चे क्या कर रहे हैं। तो ये बहुत important है। तो सभी parents से, मैं ये हमेशा बोलता हूँ कि school में जाता हूँ, तो जो parents teacher meet होती है, तो सिर्फ कितने marks मिले हैं, कौन सी ग्रेड मिली है, इसके लिए इम्पोर्टेंट नहीं है। मैं वहां पर चाहूंगा कि एनओजीएस के लोगों को, जैसे शांताला मैडम है, मुखर्जी मैडम है, दीप्ति मैडम है, मैं एएच का आदमी हूँ, मेरे साथ बहुत सारे डॉक्टर्स है, हमें बुलाइए, एक्सपर्ट लोगों को बुलाइए, वी विल हैव अ डिस्कशन विद पेरेंट्स, सो दैट विल बी अ फ्रूटफुल पेरेंट मीटिंग। सो पॉर्न वीडियोज एंड लिटरेचर एंड दे डेवलप इमेजिनरी रॉन्ग आइडियाज अबाउट देयर बॉडी पार्ट्स एंड सेक्सुअल प्रैक्टिसेस and wrong concepts of sexuality. ये बहुत ही important है। Biggest risk of unsafe practices, जैसे मैडम ने बताया कि contracting SITs and teen pregnancy, that is very very important, और ये हमको prevent करना है, prevention is more important than cure. So now let us come to physical development in male adolescent. This sexuality part is a big chapter and it requires a very big lecture of 1 hour. So there is no time for it. As madam has told that adolescence is a period, a phase of life. It's a beautiful phase of life. Hum bolenge ki hamare zindagi ka sabse haseen ye hai. Hum bolta hai 16 saal ki umar hai, 17 saal ki umar hai. So beautiful age, fantastic and what not, dreaming stage and everything. Madam ne bataya ki aapko opposite sex ke liye physical attraction hoga, ye hona hi chahiye. ये अगर नहीं होता है तो आपको डॉक्टर के पास जाना पड़ेगा। इसका मतलब आपके शरीर में हार्मोन्स की लेवल प्रॉपर प्रमाण में तैयार नहीं हुई है। सो एडोलेसेंस
मैं हमेशा बताता हूँ कि कोई बच्चा जो है 12 13 14 साल का बच्चा है या शर्ट खरीदने जाता है तो वो देखता है कि उसका जो छोटा भाई है उसके पैर का शू बराबर मिल जाता है, उसकी बड़ी सिस्टर है उसके पैर का शू मिलता है, लेकिन इसको नहीं मिलता, इसकी त्रिशंकु अवस्था है, बीच में लटका हुआ है। तो फिर ये अभी ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा है फ्रॉम चाइल्डहुड टू एडल्टहुड, सो दैट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अभी फिजिकल डेवलपमेंट क्या होता है कि रैपिड एंड ड्रामेटिक फिजिकल डेवलपमेंट एंड ग्रोथ मार्क्स द एडोलेसेंस इंक्लूडिंग डेवलपमेंट ऑफ सेक्सुअल कैरेक्टर्स, मार्क्ड मॉर्फोलॉजिकल चेंजेस इन ऑलमोस्ट ऑल ऑर्गन्स एंड सिस्टम्स ऑफ द बॉडी। हमारे शरीर में, पूरे शरीर में, पूरे इंटरनल एज वेल एज एक्सटर्नल, हम उसको बोलते हैं मिलियो इंटीरियर एंड मिलियो एक्सटीरियर, मतलब बाहर का वातावरण और अंदर का वातावरण, इसमें भयंकर बदल हो रहा है। और इसी समय आपको 10th की परीक्षा देना है, इसी समय आपको 12th की परीक्षा देना है, और लॉट ऑफ स्ट्रेस साइकोलॉजिकल, सो सोशल स्ट्रेस। फिर मदर बोलती है देखो देखो बेटा उसको है ना 96% मिले और तुझे है ना 95% मिले, व्हाट्स दिस। पेरेंट्स ने भी थोड़ा सा सोच लेना चाहिए कि एवरी चाइल्ड इज अ स्पेशल चाइल्ड, और उसकी जो मेंटल कैपेसिटी है कोई 70% वाला एकदम से 100% तो नहीं लेगा। हाँ, टू ड्रीम फॉर हायर थिंग्स इज ऑलवेज बेटर, लेकिन इसका मतलब नहीं अनरियलिस्टिक गोल को अचीव करे। और पेरेंट्स ने भी बच्चों के ऊपर बहुत स्ट्रेस नहीं देना चाहिए, सोशल स्ट्रेस नहीं आना चाहिए। और ये एक्सेलरेटेड ग्रोथ जो है इसके कारण सेक्सुअल ऑर्गन्स के कंटूर्स में और उसके साइजेस में चेंजेस होते हैं। इन केस ऑफ बॉयज एक्टिव एक्सेलरेशन इन ग्रोथ ऑफ कोर्स प्यूबिक हेयर एंड फेशियल हेयर यूजुअली प्रीसीड अदर साइंस ऑफ प्यूबर्टी सच एज वॉइस चेंजेस। आम्ही म्हणतो की त्याचा आवाज घोगरा झालाय, त्याचा आवाज आता फुटला, आणि म्हणतात की मुलाचा जोडा जेव्हा वडिलांच्या पायात यायला लागला तेव्हा तो आता मोठा झाला आणि त्याचा आवाज आता बदलला, मेल व्हॉइस अँड फिमेल व्हॉइस, दिस इज ऑल बिकॉज ऑफ दी हॉर्मोनल चेंजेस। नाउ सी दिस बॉडी इमेजेस, देखो ये छोटा बच्चा है, यहाँ पर आपको दिख रहा है छोटा बच्चा, फिर ये मिड एज है हमारा, मिड एडोलेसेंट, और फिर ये एडल्ट पर्सन है जो कि कंप्लीट ग्रोथ उसकी हो गई है। और जैसे मैडम ने बताया है आपको कि अट्रैक्शन तो होता है अपोजिट सेक्स के बारे में, और इसी उम्र में मैं देखता हूँ, मैं एक कॉलेज में टीचर था सिंस लास्ट 33 इयर्स, मैं आपको बता दूं कि पहले बहुत साल पहले 1988 की बात है, मैं एक इंजीनियरिंग कॉलेज में लेक्चर देने के लिए गया था, तो वहां पर बाहर में एक चाय की टपरी थी, वहां पे चाय मिलता था बढ़िया अच्छा बैठ के, हम टीचर लोग भी जाते थे। लेकिन अभी मैं जाता हूँ वहां पे तो आई कैन नॉट गो देयर बिकॉज मुझे वहां पे चाय नहीं मिलता, वहां कुछ अलग चीजें मिलती है, वहां कुछ सिगरेट मिलती है, वहां टोबैको मिलता है और कुछ दवाइयां सो कॉल्ड ड्रग्स ऐसा कुछ मिलता है। सो व्हाई, सो अपना ब्रेन इतना मैच्योर अभी नहीं हुआ है। हम हमारे ब्रेन की मैच्योरिटी अगर देखें तो 25 साल की उम्र तक हमारे ब्रेन की मैच्योरिटी होती है, इसलिए हम ऐसा बोलते हैं कि एडोलेसेंस फेज जो है, जो 19 इयर्स तक हम पहले रेस्ट्रिक्ट करते थे, अभी इंडियन मेडिकल एसोसिएशन, इंडियन एकेडमी ऑफ पीडियाट्रिक्स और ICMR ने भी बोला है कि इसको 25 साल तक एक्सटेंड करना चाहिए, क्योंकि डिसीजन मेकिंग कैपेसिटी जो है ब्रेन की वो टोटली 25 साल तक कंप्लीट नहीं होती, क्योंकि हमारे शरीर में जो एंडोर्फिन्स तैयार होने वाले हैं, बहुत सारे एंडोर्फिन्स होते हैं जिसमें ऑक्सीटोसिन नाम का एक पदार्थ होता है, जिसमें और कुछ अलग से हॉर्मोन्स होते हैं, एड्रेनालिन नॉरएड्रेनालिन स्ट्रेसर्स होते हैं, ये हमारे ऑक्सीटोसिन जो है ये भी तैयार होते हैं, और ये एंडोर्फिन्स हमें कुछ चीजें देते हैं जैसे कि हमें प्लेजर देते हैं या फिर हमें हैप्पीनेस देते हैं। देखो प्लेजर जो है ये शॉर्ट लिव्ड होता है, हैप्पीनेस ये लॉन्ग लिव्ड होता है, और हमारे ब्रेन के अंदर एक लिम्बिक सिस्टम होती है उसके ऊपर वे एक्ट करते हैं। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा कि आपको हमारे इमोशंस को कंट्रोल करना है, कोई भी डिसीजन आप लेते हो तो इमोशनली नहीं लेना है, लॉजिकली लेना है। अभी हम आगे देखेंगे कि वो कैसा होता है, चेंजेस क्या होते हैं। देखो यहाँ पे कुछ हॉर्मोन्स के नाम लिखे हैं जो हमारे सेक्सुअल डेवलपमेंट के लिए बहुत ही जरूरी है, जैसे कि यहाँ लिखा है FSH फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हॉर्मोन, ये स्टिमुलेट करता है द प्रोडक्शन ऑफ स्पर्म्स, जो टेस्टीज में स्पर्म्स की डेवलपमेंट होती है मेल में। ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन LH
ये लेडी सेल्स होते हैं टेस्टिस में जो कि टेस्टोस्टेरोन को प्रोड्यूस करते हैं। टेस्टोस्टेरोन ये मेल सेक्स हार्मोन है, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट हार्मोन है और वो जब डेवलप होता है तो सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर्स जैसे कि मूछे आना, दाढ़ी आना, बाल और ये जो काख में बाल आना, ये सब चेंजेस हमारे बॉडी में होते हैं। ब्रॉड शोल्डर्स होना और मस्कुलरिटी बढ़ना। फीमेल्स में दो अलग हार्मोन्स आते हैं, इस्ट्रोजन एंड प्रोजेस्टेरोन। उसके कारण वहां पर मेंस्ट्रुअल साइकिल चालू हो जाती है, वहां पे ब्रेस्ट डेवलपमेंट होती है, स्किन सॉफ्ट होती है, मोर ग्लेयर स्किन के ऊपर आ जाती है, ऐसे अलग अलग चेंजेस होते हैं। जस्ट अ मिनट, हेलो, लेक्चर चालू है। हाँ, FSH एंड LH आर सिक्रीटेड बाय पिट्यूटरी ग्लैंड and testosterone, testes responsible for secondary sexual characters, मैंने अभी आपको बता दिया। अभी physical growth में अभी बताया मैंने कि growth spurts occurs, muscles develop होते हैं, shoulders हमारे broad हो जाते हैं, voice crack हो जाता है, घुघरा आवाज देने जाला मिट्टो अपन, skin becomes oily। भी आप देख रहे हो कि मैडम का आवाज जो आ रहा था शांताला मैडम को, हम अगर आंखें भी बंद कर देंगे तो हम बोलेंगे female voice, मेरा आवाज आ रहा है कि बोलेंगे कि मेल वॉइस। स्किन बिकम्स ऑयली बाद में, सो ग्रोथ स्पर्ट्स, मसल डेवलप होते हैं, शोल्डर्स ब्रॉडन होते हैं, वॉइस क्रैक्स होते हैं, स्किन बिकम्स ऑयली। अभी बहुत बार ऐसा लोगों को लगता है कि हमारी हाइट कितनी बढ़ने वाली है, हमारी वेट कितना बढ़ने वाला है, तो उनको बहुत ही प्रॉब्लम रहता। जैसे कि मेरे पास कोई बच्चे आते हैं गायनेकोलॉजिस्ट के पास, डिलीवरी होने के बाद पीडियाट्रिशियन के बाद बच्चा आता है, तो मैं उनको पहले ही बता देता हूँ कि पहले 3 महीने 1-1 kg बढ़ेगा, बाद के 3 महीने 600 ग्राम बढ़ेगा, बाद में 400 ग्राम बढ़ेगा। बोलते ऐसा क्यों? क्योंकि ये ग्रोथ डेवलपमेंट ही वैसी होती है। और फिर फाइनली हमारी हाइट कितनी एक्सपेक्टेड है, व्हाट इज एक्सपेक्टेड हाइट इन चिल्ड्रन, तो हम उसके लिए एक फॉर्मूला सिंपल, बॉयज हाइट इज इक्वल टू, ये आप नोट कर सकते हो ऑल पार्टिसिपेंट्स, कि मदर्स हाइट इन सेंटीमीटर प्लस फादर्स हाइट इन सेंटीमीटर डिवाइडेड बाय 2 प्लस 6.5 सेंटीमीटर्स, ये आपका सेंटीमीटर्स, ये आपका फाइनल हाइट होगा। इसको हम बोलते हैं एक्सपेक्टेड हाइट या फिर मिड पेरेंटल हाइट जो बच्चा फाइनली अचीव करेगा। तो हम ये पेरेंट जो हमारा पेरेंट्स वर्कशॉप होता है उसमें हम पेरेंट्स को बता दें ताकि उनकी एंग्जायटी कम हो जाए, हम टीचर्स को बता दें, हम उनके न्यूट्रिशन के बारे में, जैसे मैडम ने आपको बताया है कि न्यूट्रिशन कैसे हेल्दी होना चाहिए, उसमें आयरन प्रोटीन्स की लेवल कैसी होना चाहिए, इसके बारे में आप उनको एजुकेट करेंगे तो हमें नेचुरली उनका ग्रोथ स्पर्ट ज्यादा होगा और हाइट भी जो अचीवेबल है वो उनकी अचीव होगी। अभी और चेंजेस कौन से होने वाले हैं बच्चों? टेस्टोस्टेरोन के कारण पेनिस और टेस्टिस जो है वो एनलार्ज हो जाती है, टेस्टीज और पेनिस का साइज बढ़ जाता है, अंडर आर्म और चेस्ट हेयर अपीयर्स, बाद में प्यूबिक हेयर अपीयर होते हैं, हमारे जो गुप्त पार्ट है उसके आजू बाजू में हेयर आने लगता है, फेशियल हेयर्स दे अपीयर, इजैक्युलेशन ऑकर्स, जिसको लोग बोलते हैं कि नाइट ड्रीमिंग हो गया है और बेड वेटिंग हो गया है, इसके कारण उनको बड़ा ये लगता है। मेरे पास बहुत सारे बच्चे आते हैं कि सर, और माँ भी बहुत टेंशन में आ जाती है कि सर ये रात को है ना बेड को गीला कर देता है और ये इसके स्पर्म्स बाहर आ जाते हैं। मतलब कोई प्रॉब्लम नहीं है मैडम, ये बिल्कुल नॉर्मल चीज है, मैं उनको समझाता हूँ कि ये होना ही चाहिए, अभी नहीं होगा तो कब होगा, बुढ़ापे में थोड़ी होगा, क्योंकि अभी तो हॉर्मोन्स की डेवलपमेंट हो रही है, एंड इजैकुलेशन एंड इरेक्शन ऑफ पेनिस ये बिल्कुल होगा क्योंकि ड्रीमिंग स्टेज है एडोलेसेंट में। और इसके लिए बच्चे क्या करते हैं, क्योंकि उनको नॉलेज नहीं मिला है, डॉक्टर ने, मेरे जैसे डॉक्टर ने या शांताला मैडम ने उनको नहीं बताया, फिर ये आपस में डिस्कशन करते हैं, बोलते यार मुझे ऐसा रात को हो गया तो फिर क्या करूं, फिर मुझे तो बीमारी हो गई और उसके कारण मुझे थकान आ गई। मैं उनको बोलता, कुछ थकान वकान कुछ नहीं आई, हमारे मुंह में पानी आता है, हम थूकते हैं तो थकान आती है क्या? नहीं आती। वैसे ही हमारे टेस्टिस का घड़ा है, वो घड़ा भर गया, बहुत ज्यादा हो गया, एक्साइटेशन हो गया, ड्रीमिंग स्टेट हो गई, तो इजैकुलेशन हो गया, नॉर्मल चीज है, ये होना ही चाहिए।
लेकिन एक्सेसिव होना तो फिर प्रॉब्लम। बिहेवियरल चेंजेस है हमारे बॉडी में कौन से होने वाले, सबसे इंपॉर्टेंट है लोनलीनेस, हम अकेला महसूस करते और फिर यहाँ चाहते इंडिपेंडेंस। हमारा एएचए का इस बार का जो स्लोगन है मैं आपको बता दू, नर्चरिंग इंडिपेंडेंस एंड इनकल्केटिंग रिस्पॉन्सिबिलिटीज। मैं आपको बता दू कि आपको इंडिपेंडेंस होना है और इंडिपेंडेंट होना भी चाहिए, लेकिन उसके साथ आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज भी बहुत है, आपको रिस्पॉन्सिबिलिटीज भूलकर इंडिपेंडेंस नहीं होना है। ओके और लोनलीनेस, मैं उनको बोलता हूँ कि चलते हो क्या फैमिली फंक्शन को जाएंगे शाम को कुछ वहां पर, अभी कोरोना है करके हम जाते नहीं है, लेकिन अदरवाइज अगर कोई सोशल फंक्शन है और वहां पे हमें जाना है तो मैं बच्चे को पूछता हूँ चलते हैं क्या, तो बोलते नहीं मैं नहीं आता, आप जाओ, मुझे घर में अकेला रहना। दिस चेंज इट इज देयर बिकॉज इट्स अ बिहेवियरल चेंज एंड कंपेयर्स विद पीयर्स। देखो उसके पास क्या है, उसके पास है ना रेडो की घड़ी है, उसके पास रेडो की घड़ी है, मेरे पास तो ऐसी ही घड़ी है छोटी वाली, मेरे पास तो ऐसा ही मोबाइल है सादा वाला टूटे स्क्रीन का, मतलब कोई फर्क नहीं पड़ता। ये कोई किसी को शान को दिखाने की जरूरत नहीं है। डॉक्टर देवघरे ने यहाँ पे कुछ पहन के आ गए क्या, और फटा हुआ शर्ट भी पहन ले क्या, सर्जिकल गाउन भी पहन ले, कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन मैं कौन हूँ, मैं डॉक्टर देवघरे हूँ ना, तो ये फर्क पड़ेगा। एंड पीपल विल सैल्यूट मी कि अगर देवघरे सर आ गए, डॉक्टर साहब आ गए, फटा शर्ट पहना तो क्या हो गया, सर्जिकल गाउन पहन लिया, कुछ नहीं होता। सो व्हाट यू वियर इज नॉट इम्पॉर्टेंट, डोंट कंपेयर विथ योर पीयर्स, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट। और फिर क्या होता है, अवे फ्रॉम पेरेंट्स, पेरेंट्स के साथ नहीं रहना चाहते, दूर रहना चाहते। इंटरेस्ट इन सोशल एंड पॉलिटिकल इश्यूज, और फिर उनको एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग, वो बहुत सोचते हैं कि मैं क्या करूं, उनको लगता है मैं इंजीनियर बनूं, मैं डॉक्टर बनूं, मैं वकील बनूं, मैं क्या करूं, कंफ्यूज्ड। और फिर कुछ चीजें आती है तो उसमें से वो सोचते हैं कि ऐसा करने से क्या होगा, वैसा करने से क्या। सो मॉडल्स, दे स्टार्ट टू डेवलप मॉडल्स। मैं बोलूंगा कि ये उनकी पॉजिटिव एनर्जी है, ये पॉजिटिव एनर्जी को हमारे टीचर्स ने, हमारे पेरेंट्स ने, हमारे गायनेकोलॉजिस्ट ने, दे शुड टेक एन अपॉर्चुनिटी, गायनेकोलॉजिस्ट भी, कि कोई भी 16 साल की लड़की अगर मेंस्ट्रुअल प्रॉब्लम के लिए उनके पास आती है तो हमने एक दो शब्द काउंसलिंग के बारे में उनसे बात कर लेना चाहिए, और हमें उनको हमेशा पहले नाम से बुलाना चाहिए। जैसे कि डॉक्टर शांताराव भोले है, अभी मैं उनको बोला माय फ्रेंड है, तो मैं उनको भोले मैडम नहीं बोलूंगा, मैं बोलूंगा डॉक्टर शांताराव हाउ आर यू, डॉक्टर दीप्ति हाउ आर यू। अगर मैं किसी को पहले नाम से बुलाता हूं तो दे आर इम्प्रेस्ड और दे आर मोर अटैच्ड टू द पीपल। सेटिंग गोल्स, हमारे गोल को अभी सेट करना है। गोल हमारे शॉर्ट टर्म गोल्स हो सकते हैं या फिर लॉन्ग टर्म गोल्स हो सकते हैं। अभी जो आपके गोल्स है, हम डिस्ट्रैक्टेड है बहुत सारे मूवीज और ये पोर्नोग्राफिक लिटरेचर या ड्रग्स, इसके कारण हम डिस्ट्रैक्टेड है, ये हमारे को डिस्ट्रैक्शन को कम करना है। और फिर हमें ये देखना है कि हमारा फोकस शॉर्ट टर्म गोल क्या है। शॉर्ट टर्म गोल है हमारी अभी पढ़ाई करना है, हमें अच्छे ग्रेड्स मिलाना है, हमें कुछ बन के दिखाना है, और उसके बाद हमारे लॉन्ग टर्म गोल आएंगे तो हमें उसको अचीव करना है। मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में क्या होता है कि मेल जेनिटल ट्रैक्ट इज डिजाइन टू प्रोड्यूस स्पर्म, टू स्टोर द स्पर्म, टू रिलीज द स्पर्म एज एंड व्हेन रिक्वायर्ड, एंड रेगुलेटरी कंपोनेंट्स टू स्पर्म, कुछ कंपोनेंट्स होते हैं उसमें स्पर्म में, फ्लूइड में, जैसे स्पर्मेटिक फ्लूइड है, प्रोस्टेटिक फ्लूइड है, ऐसे बहुत सारे फ्लूइड्स होते हैं उसमें, जिसमें कुछ एंजाइम्स होते हैं और कुछ रेगुलेटरी हार्मोन्स होते हैं जो कि हमारे स्पर्म्स को मैच्योर करते हैं, उसको स्टोर करते हैं और उसको इजैकुलेशन में बाहर निकालते हैं। आपको बता दूं मैं कि एक इजैकुलेट में 2 to 4 ml, 2 to 6 ml तक इजैकुलेट हो सकता है। 1 ml ऑफ इजैकुलेट विल कम कंटेन एटलीस्ट 20 मिलियन स्पर्म्स एंड 1 ejaculate विल कम कंटेन अराउंड 160 मिलियन स्पर्म। इसमें से एक ही स्पर्म काम का है प्रेगनेंसी के लिए, क्योंकि फीमेल में सिर्फ एक ही ओवा है, ये बात ध्यान में रखो। मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम, ये शॉर्ट फोटोग्राफ आपको मैं दिखा रहा हूँ, मैडम ने जैसे फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट का आपको फोटोग्राफ दिखाया था, ये फोटोग्राफ आपके साइंस के किताब में दिया हुआ है।
अभी मैं साइंस के टीचर को हमेशा बोलता हूँ कि ये फोटोग्राफ ये हमारा नेचुरल फिजियोलॉजिकल प्रोसेस है, ये एनाटॉमिकल डायग्राम है, ये एनाटॉमी हमारे बच्चों को हमें सिखाना ही चाहिए और इससे हमें दूर नहीं जाना है, शर्म की कोई बात नहीं। वो मैडम ने मुझे बोला था कि जब मैं ये पढ़ाती हूँ तो फिर ये बोलते हैं कि हंसने लगते हैं बच्चे, बोला हंसने दो कुछ नहीं होता, एक बार हंसेंगे दो बार हंसेंगे तीसरे बार जरूर जाएंगे। जब मैं लेक्चर लेके वहां से आया तो 3 दिन के बाद रायपुर से मैडम का फोन आया कि सर थैंक यू वेरी मच, आपने बताने के बाद मैंने मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम और फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम मेरे 10th स्टैंडर्ड के बच्चों को अच्छे से पढ़ाई और बच्चों ने बहुत अच्छा एंजॉय किया और बहुत सारे उन्होंने क्वेश्चंस पूछे। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी यहाँ पे सबको पता है कि दिस इज द पेनिस एंड दिस इज द स्क्रॉटम, दिस टेस्टिकल्स, देयर आर एपिडिडाइमिस, वास डिफरेंस एंड सो मेनी थिंग्स हियर, दिस इज द यूरिनरी ब्लैडर, दिस इज द प्रोस्टेट ग्लैंड हियर, यू कैन सी। ये आप अच्छे से आपके किताब में देख लीजिए, यू कैन ड्रॉ दिस डायग्राम, आप इसका स्केमेटिक रिप्रेजेंटेशन भी निकाल सकते हो। अभी ये जो मैं कुछ चीजें हमेशा बॉयज को बताता हूँ, जैसे मैडम ने बताया कि हम हमेशा लेक्चर में, मैं हमेशा चाहता हूँ एज ए एच ए प्रेसिडेंट कि कंबाइंड होना चाहिए, मेल एंड फीमेल दोनों एक साथ बॉयज एंड गर्ल्स होना चाहिए। लेकिन बहुत बार लोग बोलते हैं कि बॉयज का अलग लेंगे गर्ल्स का अलग लेंगे, ऐसा नहीं है। अभी हमको डिस्क्रिमिनेट नहीं करना चाहिए, जो गर्ल्स में मेंस्ट्रुअल प्रॉब्लम है वो बच्चों को मालूम होना चाहिए और बच्चों के प्रॉब्लम है वो गर्ल्स को मालूम होना चाहिए। अभी बहुत बार हमें देखता हूं मैं कि 16 साल के लड़के मेरे पास आते हैं कि सर यहाँ पे बहुत खुजली हो रही है, मेरे पार्ट्स में, पेनिस में, टेस्टिस में, ग्रोइन में बहुत खुजली हो रही है, क्योंकि वो वहां पर फंगल इन्फेक्शन हो गया है, फिर उसकी केयर नहीं करते और फिर मेरे स्किन को जो है फोर स्किन उसको पीछे करने से कुछ सफेद सफेद आ रहा है। अभी परसों के दिन एक छोटे बच्चे को माँ लेके आई, वो बोली कि सर इसमें पस हो गया पस हो गया। मैंने देखा और उसका प्रिप्यूस रिट्रैक्ट करके देखा, बोला कुछ नहीं हुआ, ये पस नहीं है, इट इज अ स्मेग्मा विच इज अ नॉर्मल लुब्रिकेंट विच इज सिक्रीटेड नेचुरली, आपको सिर्फ इसको क्लीन करना है। सो आपको क्या करना है बॉयज, जेंटली बट नॉट फोर्सफुली पुल द फोर स्किन अवे फ्रॉम द टिप ऑफ द पेनिस, रिंस द टिप ऑफ द पेनिस एंड इनसाइड पार्ट ऑफ द फोर स्किन विथ सोप एंड वॉटर, सिंपल, एंड रिटर्न द फोर स्किन बैक ओवर टू द टिप ऑफ द पेनिस। सिमिलरली आपको ग्रोइन और उसके आजू बाजू का एरिया को इसी तरीके से अच्छे से क्लीन करना चाहिए ताकि फंगल इन्फेक्शन ना हो। रोज अंडर गारमेंट्स को आपको चेंज करना चाहिए, नहीं तो बच्चे क्या बोलते हैं, आज मैं नहाता नहीं, जुम्मे नहाऊंगा, 4 दिन के बाद नहाऊंगा। अरे व्हाट इज दिस, आपको नहाना है, यू क्लीन योर पार्ट, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट, नहीं तो ऐसा कुछ आपको हो जाएगा। पेनिस, अभी इसके बारे में आपको सिर्फ मैं इन शॉर्ट बताऊंगा, टाइम इज लेस। पेनिस आपको बताया मैंने, इट्स अ मेल ऑर्गन फॉर सेक्सुअल इंटरकोर्स, also deposits sperm and semen in the female body through urethra, a thin long tube passing through penis. Boys mein semen pass karne ke liye aur urine pass karne ke liye ek hi tube hai. Females mein reproductive tract alag hai, vagina, and urine pass karne ke liye urethra ki tract alag hai. Ye baat dhyan mein rakhna. Scrotum ek pouch hai jo ki hamare testes ko hamare एब्डोमेन के बाहर होल्ड करके रखता है। फीमेल्स में उनके जो ओवरीज है वो पेट के अंदर होती है, मतलब हमारे पेल्विस के अंदर होती है, बॉयज में ये बाहर होती है। दो टेस्टिस होती है, दो वास डिफरेंस होती है, दो सेमाइनल वेसिकल्स होती है और प्रोस्टेट ग्लैंड होती है एक। फिर अभी मैंने बताया नॉक्चरल इमिशन के बारे में मैंने बता दिया है, इजेकुलेशन के बारे में बता दिया, फिर भी बता देता हूँ यहाँ पर। ड्यूरिंग प्यूबर्टी द मेल्स बॉडी आल्सो बिगिंस प्रोड्यूसिंग स्पर्म, सीमेन विच इज कंपोज ऑफ स्पर्म एंड अदर बॉडी फ्लूइड्स मे बी रिलीज्ड ड्यूरिंग एन इरेक्शन, दिस इज कॉल्ड एज इजेकुलेशन, इट इज नॉर्मल, समटाइम्स दिस मे हैपन व्हाइल मेल इज स्लीपिंग, दिस इज कॉल्ड एज नॉक्चरनल इमिशन or weight dreams. This is a normal part of the puberty and will stop as male gets older. कभी कभी बच्चे पेशाब कर देते हैं, वो अलग पार्ट है, और weight dreams होना ये अलग बात है।
पेशाब करना उसका हम इन्यूरेसिस बोलते हैं, 10 साल के बाद भी इन्यूरेसिस हो गया तो फिर हमें उसको पैथोलॉजिकल है और उसके लिए ट्रीटमेंट करना चाहिए, नहीं तो फिर कुछ हम अलार्म थेरेपी करते हैं या और कुछ करते हैं और काउंसलिंग करके मदर का, फादर का और चाइल्ड का उसको हम कम करने की कोशिश करते हैं। इरेक्शन, दे आर सिग्नल्स फ्रॉम द ब्रेन कॉज डायलेटेशन ऑफ पेनाइल आर्टरीज, वहां पे पेनिस में कुछ कॉर्पोरा स्पॉन्जियोसम ऐसा कुछ होता है, उसके बारे में डिटेल्स में नहीं बताऊंगा, वहां पे ब्लड भर जाता है और उसके कारण डायलेटेशन होके पेनिस का इरेक्शन होता है, लीड्स टू इरेक्शन ऑफ पेनिस। मास्टरबेशन, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये मैं आपको बता देता हूं और इसके बारे में भी बहुत सारे बच्चे मेरे पास आते हैं कि सर इसके बारे में क्या करना है। मास्टरबेशन ये फीमेल्स में भी होता है, फीमेल्स में भी होता है, सेक्सुअली ट्रांसमिटेड इंफेक्शन होने के बजाय मास्टरबेट करना अच्छी बात होती है। ये क्या होता है, हैंडलिंग ऑफ पेनिस या फिर इन फीमेल्स में फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक के कुछ पार्ट्स क्लाइटोरिस, उसको हम हैंडल करने से सेल्फ सेटिस्फैक्शन मिलता है, ये हैंडलिंग ऑफ पेनिस को हम मास्टरबेशन बोलते हैं। ऑलमोस्ट ऑल बॉयज डू इट, सभी बच्चे इसको करते हैं, इट इज एब्सोल्यूटली नॉर्मल फिनोमिना, इट डज नॉट कॉज एनी वीकनेस, इम्पोर्टेंस, बैकएक, टीबी, पिंपल्स, ये सब हमारे मन में गलत गलत हमारे तरीके मन में आ जाते हैं क्योंकि आपस में बात करते हैं, बोलते हैं ऐसा करने से टीबी हो जाएगा, ऐसे करने से हमें इम्पोटेंसी हो जाएगी, स्टेरिलिटी आ जाएगी, वीकनेस आ जाएगा, ऐसे कुछ नहीं होता है, लेकिन एक्सेसिव नहीं होना चाहिए, इट शुड नॉट बी डन इन प्रेजेंस ऑफ अदर्स ऑन ग्रुप्स। नेल्स का इन्फेक्शन होता है, नेल्स को प्रॉपरली कट करना चाहिए, एनीथिंग इन एक्सेस इज नॉट गुड। अगर आपको सेक्सुअल सेटिस्फैक्शन मिलता है तो फिर आप जरूर करिए, लेकिन एक्सेसिव नहीं करना है, पब्लिक में नहीं करना है, प्राइवेट में करना है, लेकिन आपका गोल जो है वो फोकस्ड है स्टडी के ऊपर एज अ गुड ह्यूमन बीइंग, तो हमें ये सेक्सुअल हैप्पीनेस और उसकी जो आनंद लेना है वो आपको शादी के बाद मिलने वाला है, एवरीबडी इज गोइंग टू मैरी एंड ही इज गोइंग टू गेट एंड प्लेजर ऑफ फ्रॉम दैट। तो अभी हमारे पास शॉर्ट टर्म गोल अलग है, लॉन्ग टर्म गोल अलग है, इसलिए एक्सेसिव मैस्टरबेट करना ये खराब होता है, एनीथिंग इन एक्सेस इज बैड। अभी ये मैं इसको स्कीप कर देता हूं, मैडम ने आपको इसके बारे में बता दिया है इसलिए आई विल स्कीप दिस स्लाइड्स। अभी सिर्फ मैं आपको ये बता दूं मिथ्स, ये मैडम ने नहीं बताया था इसलिए मैं आपको बता दूं कि मेंस्ट्रुएशन के बारे में कुछ मिथ्स है लड़कियों के बारे में, अभी ये कंबाइंड है इसलिए करके बता रहा हूं, नहीं तो मैं इसको स्कीप कर देता हूं। अ गर्ल शुड नॉट एंगेज, ऐसे बोलते हैं कि उसका मेंस्ट्रुएशन चालू हो गया तो फिर अभी भगवान नहीं आना चाहिए, रिलीजियस एक्टिविटी नहीं आना चाहिए, ये गलत है। गर्ल शुड नॉट टच एनीवन, किसी को हाथ नहीं लगाना चाहिए, अनटचेबिलिटी, ये गलत है। मेरी लड़की अभी डॉक्टर हो गई है, एमडी गायनिक है वो, अभी एम्स न्यू दिल्ली में, वो अभी शी इज सीनियर रेसिडेंट इन एम्स न्यू दिल्ली, वहां पर डॉक्टर है, लेकिन जब वो छोटी थी जब उसको मेंस्ट्रुएशन होता था भी मैं उसको बोलता था भगवान की पूजा कर सकते हो, मेरे घर में महालक्ष्मी का शरण है, आपको पार्टिसिपेट कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आई नेवर रेस्ट्रिक्टेड हर, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट। अ पीरियड इज समथिंग टू बी अशेम्ड ऑफ एंड शुड नॉट बी स्पोकन ऑफ, ऐसा नहीं है, ये फिजियोलॉजिकल प्रोसेस है। मेंस्ट्रुअल ब्लड इज डर्टी एंड अनहोली, ऐसा नहीं है, इट इज अ नॉर्मल फिजियोलॉजिकल थिंग। लूजिंग मेंस्ट्रुअल ब्लड मेक्स यू वीक, ये भी गलत है। हाँ, एक्सेसिव ब्लीडिंग होता है तो हमारे पास सभी एनओजीएस की टीम है, गायनेकोलॉजिस्ट की, अगर ज्यादा हीमोग्लोबिन ड्रॉप होता है तो आप दवाइयां ले सकते हैं। मेंस्ट्रुअल ब्लड फैक्ट्स क्या है, मेंस्ट्रुअल ब्लड इज नथिंग बट एक्सेस रिमेन्स, इट हैज नो होली और रिलीजियस कनेक्शन, इट इज अ फिजियोलॉजिकल नेचुरल प्रोसेस एंड इट्स अ साइन ऑफ गुड हेल्थ। इमोशनल चेंजेस कैन बी एक्सपीरियंस्ड बाय गर्ल्स ड्यू टू हार्मोनल चेंजेस। एक्सरसाइज कैन रिड्यूस डिस्कम्फर्ट एंड डिसमिनोरिया, उसके लिए आपको पानी पीना है, रेस्ट करना है, कुछ गोलियां रहती है मेफ्ताल वगैरह जैसे कि आपके गायनेकोलॉजिस्ट बताएंगे, वो आप ले सकते हो ड्यूरिंग डिसमिनोरिया एंड पेन। अवॉइड ऑयली एंड स्पाइसी। रिलेशनशिप के बारे में भी कुछ गलत चीजें हैं, अभी बहुत बड़ा टॉपिक है, इतना सारा मैं बोल नहीं सकता हूँ। थॉट्स ऑफ सेक्स मेक यू अ बैड पर्सन, गलत है। सेक्स के थॉट आना कोई बुरी चीज नहीं है, नॉर्मल चीज है, आना भी चाहिए, अगर वो नहीं आते तो गलत है। सेक्स इज डर्टी एंड इमोरल, ये भी गलत है। वो
वो हमें लीगल होना चाहिए और हमारा गोल हमें पहले देखना है पढ़ाई, बाद में हमें सेक्स के बारे में सोचना है. सेक्स एजुकेशन इंक्रीजेस द रिस्क ऑफ एक्सपेरिमेंटेशन, ये भी गलत है. हमने इतने जगह लेक्चर्स दिए हैं, बाद में फॉलोअप किया तो उन्होंने बताया कि सर आपने हमारे बच्चों को जो बताया उसके कारण हमारे बच्चे सही में इम्प्रूव है. मास्टरबेशन स्टंट्स योर ग्रोथ एंड द मैन विल बी लेफ्ट विद नो स्पर्म्स, ये भी गलत है. मैंने आपको बताया कि घड़ा भर गया, ओवरफ्लो हो गया, दूध का बर्तन रख दिया गैस पे, गर्म हो गया तो दूध बाहर आ गया, उतू चाल गेलो दूध, हे नॉर्मल है, जसं तुमचं हे उतू जाता है तो काही प्रॉब्लेम नाही आहे, त्यांनी स्पर्म्स वगैरे काही कमी होणार नाही आहे. लार्जर साइज ऑफ पेनिस प्रोवाइड्स मोर सेक्सुअल सेटिस्फैक्शन, ये भी गलत है. बच्चे एक दूसरे में आपस में पेनिस के साइज के बारे में बात करते हैं, ये उन्होंने नहीं करना चाहिए. बिकॉज अगर आपको कुछ पूछना है तो आपको डॉक्टर से बात करनी चाहिए. सो फ्रेंड्स, अभी एक और बता दूं कि कंडोम्स प्रोटेक्ट्स एसटीडी, ये गलत है. ऐसा कुछ नहीं है, प्रेगनेंसी 100% ऐसा भी कुछ नहीं है. कंडोम यूज करने के बाद भी एसटीडी हो सकता है, क्योंकि अगर फूट गया या तो प्रेगनेंसी भी हो सकती है. हैविंग सेक्स विद अ पार्टनर इज द बिगेस्ट प्रूफ ऑफ बीइंग इन लव, किसी को लव हो गया करके किसी को बताना है कि मैं आपसे प्यार करता हूं तो इसलिए मैं सेक्स करता हूं, ये बिल्कुल गलत है. लव इज डिफरेंट, सेक्स इज डिफरेंट. हमारी नेशनल कॉन्फ्रेंस थी, वहां पे यूएसए से एक प्रोफेसर आए थे, उन्होंने लेक्चर देने को चालू कर दिया. उन्होंने बोला है एचआईवी एड्स इज अ डिजीज ऑफ लव. व्हाट इज दिस? हमारे प्रोफेसर थे डॉक्टर एम एस रावत, सीनियर रिस्पेक्टेड सर, ही वाज आल्सो प्रेजेंट देयर. वो खड़े रहे उस समय, बोले एक्सक्यूज मी सर, एचआईवी एड्स इज नॉट अ डिजीज ऑफ लव, इट इज बिकॉज ऑफ द अनप्रोटेक्टेड सेक्स. That is what. So you should differentiate between the sex and the love. Love is between the mother and the son, daughter and the father, brother and the sister. That is what is love. And it is an eternal love. Oral contraceptive prevents STD. It's a wrong thing. Kissing and hugging can cause pregnancy. It's a wrong thing. Young girls with physically matured bodies are sexually more active, have high need for sex. Ye bhi galat hai. कभी कभी किसी को प्रिकॉशियस प्यूबर्टी होती है. आपने देखा होगा कि सेवन स्टैंडर्ड में ही लड़की के ब्रेस्ट बड़े हो गए, तो वो लड़की जो है वो क्लास में बहुत बड़ी दिखने लगती है, वो कुछ अलग दिखने लगती है, तो बाकी लोगों के नजरिया उसकी तरफ देखने का गलत हो जाता है और वो बोलते हैं कि इसको सेक्स की ज्यादा नीड है. ये बिल्कुल गलत है, आपको इसको अलग दृष्टिकोण से देखना चाहिए. ओरल सेक्स डज नॉट कॉज एसटीडी, ये भी गलत. मैं इसको मैडम ने आपको बता दिया है एसटीडी और ये ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स के बारे में, कंडोम्स या में कॉन्ट्रासेप्टिव डिवाइसेस, ये कॉन्ट्रासेप्शन के बारे में हमारे एक अलग से बहुत बड़ा लेक्चर है. और मैं हमेशा बोलता हूँ कि एक बार मेरे को टीचर ने पूछा था, फर्स्ट ईयर के कॉलेज के YCC के कॉलेज में गया था, तो मैं उनको कॉन्ट्रासेप्टिव्स के बारे में बता रहा था, तो वो मैडम मेरे पास आई, सर ऐसे कान में बोला कि सर कॉन्ट्रासेप्टिव्स के बारे में क्यों बता रहे. मतलब मैडम इसके बारे में ही बताना है मुझे, क्योंकि मैं किसी को सेक्स करने से स्टॉप नहीं कर सकता. मैं उनको ये बोल सकता हूँ कि हाउ टू प्रिवेंट टीन प्रेगनेंसी, हाउ टू प्रिवेंट सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीजेस, हाउ टू डू सेफ सेक्स. इसीलिए यंग जनरेशन को कॉन्ट्रासेप्टिव्स के बारे में नॉलेज देना हमारा कर्तव्य है. और यह कैफेटेरिया चॉइस है, दिस इज अ कैफेटेरिया चॉइस. जैसे हम कैफेटेरिया में जाते हैं तो चार लोग है, कोई डोसा ऑर्डर करता है, कोई समोसा ऑर्डर करता है, कोई चाय पीता है, तो हमें भी उनको कैफेटेरिया चॉइस देना है कि कंडोम यूज करना है कि OCP यूज करना है कि और कुछ करना है. तो उनको हमको सिखाना है. गिविंग नॉलेज डज नॉट इंक्रीज सेक्सुअल डिजायर, डज नॉट कॉज एनी हार्म, ये बहुत इंपॉर्टेंट. सो डियर पेरेंट्स ऑल जो भी यहाँ पे प्रेजेंट है, डियर टीचर्स, सो प्लीज डू नॉट स्टॉप एनी पर्सन, एनी डॉक्टर फ्रॉम गिविंग दिस नॉलेज to your students. You must pass it on and contact NOGS people, contact AHA people, contact doctors for giving this information to your students. So thank you very much. I overshoot time for 5 minutes. So sorry for that, Dipti madam, but I hope that I have given my message. Thank you very much. Thank you, sir. Thank you. It was a perfect, nice, very descriptive lecture by you. And I hope really students and teachers and if parents have joined, they must have been enlightened by your lecture. And it was nice descriptive too.
Thank you, sir. So thank with you, this, ma'am. We have finished both the lectures from Dr. Shantala Phule Madam and Dr. Kamalakar Devghare, sir. I request teachers or parents or students, if they have any questions, we can discuss shortly in next 10 minutes so that the time will be over for this Zoom meeting then. Okay, one question has come from someone. I'll just read it out, sir. The question is from Vedika Naukhare. Ma'am, as you said, at this age, we can feel depressed. So in this case, is it okay to talk to yourself and clear your own doubts? Any one of you can take this question. Shantala, ma'am, or sir? Shantala, madam, you can answer this question. Yeah. First, I would like to congratulate sir for such a wonderful presentation. Thank you so much. I also could learn a lot from your presentation. Yeah, definitely. So when you feel depressed, yes, mood, you know, mood, being moody, being depressed, being anxiety is quite common in this age. Jaise we all discuss, there are so many reasons to be depressed, right, in this age. Physical depression, or because of not doing well in your school, or not being liked by your friends. There are so many reasons. But, you know, talking to yourself cannot be an option, right? Because as sir has rightly mentioned, this is not the age. Aapko utna maturity nahi hai khud ko samajhne ki. It is always better ki aap, matlab, if agar aapko lagta hai ki depression is lasting for more than 7 to 14 days, sister or your elder brother, your teacher in school, please talk to somebody who is qualified to, you know, to help you with this. They might teach you how to manage this. So please talk. Your voice is cracking, madam. Yeah, I think now the connection is better. Now, can you hear me, sir? Yes, ma'am. तो जैसे मैं बोल रही थी कि प्लीज आप किसी से बात कीजिएगा, बिकॉज अभी आप उतने मैच्योर नहीं हो कि आप खुद के इमोशंस को सही तरीके से हैंडल कर सकते हैं. तो सम सीनियर, समबडी हु इज क्वालिफाइड, आपको बहुत अच्छे से गाइड कर पाएंगे और आपकी मदद कर पाएंगे. सो प्लीज टॉक इट आउट. मैं आपको ये भी बताना चाहूंगा कि 4 तारीख को जो नेक्स्ट प्रोग्राम है, उसमें हमने 4 टॉपिक्स लिए हैं, स्कूल्स के लिए है, स्कूल के बच्चों के लिए. उसमें भी डिप्रेशन का एक टॉपिक लिया गया है और न्यूरो साइंस का भी लिया गया है. वाघमारे मैडम, अभिजीत भारद्वाज, ये भी सर उसके बारे में बोलने वाले. तो मैं चाहूंगा कि ये स्टूडेंट्स भी उसमें ज्वाइन हो जाए मैडम, तो ये अच्छा रहेगा. डेफिनेटली यस सर, आई डेफिनेटली ट्राई. सो द नेक्स्ट फोर टॉपिक्स. ओके ओके, थैंक यू सर. सो द नेक्स्ट क्वेश्चन इज, मोस्ट ऑफ द चिल्ड्रन आर वेरी एंग्शियस एंड वेरी इनक्विजिटिव टू नो अबाउट व्हाट इज एनओजीएस. सो आई मस्ट मेक इट क्लियर. NOGS is Nagpur Obstetrics and Gynecological Society. It is a society, it is an NGO wherein all the gynecologists of this city, they come together and they work for various social causes. I think I am clear now. And the second most very popular question I am seeing is, all the children are very eager to know what is masturbation. Though in your topic you have cleared it, but I think you should again explain them what is masturbation and something regarding that. Masturbation a aisi act hai jo hame hamare body ke parts jo hai, penis ya fir in females mein clitoris, isko hum handling karke self pleasure, sexual satisfaction obtain karne ki koshish karta hai, उसको हम मास्टरबेट बोलते हैं. मेल्स में जब उनको ड्रीमिंग स्टेट में आते हैं और उनको जब एक्साइटेशन होता है, जब हार्मोनल रिलीज होता है, तो फिर उस समय पेनिस जो है उसमें ब्लड जमा होने के कारण कॉर्पस स्पंजियोसम, और उसमें ब्लड जमा होने के कारण पेनिस इरेक्ट हो जाता है, और फिर ये पेनिस को हैंडल करने के कारण उनका कुछ देर के बाद स्पर्म्स या सीमेन हम बोलेंगे कि इजैक्युलेट हो जाता है. जब ये इजैक्युलेशन होता है उसको हम क्लाइमैक्स बोलते हैं, और उस समय मैक्सिमम सेक्सुअल सेटिस्फैक्शन हमें मिलता है. ये जो एक्ट है इसको हम मास्टरबेशन बोलते हैं,
और मैंने बताया कि एज एवरीबडी एवरीबडी डज इट, मैं हमेशा बोलता हूं मेरे लेक्चर में कि एवरीबडी वॉन्ट्स टू डू सेक्स, एवरीबडी डज सेक्स, एवरीबडी मास्टरबेट्स, बट नोबडी वॉन्ट्स टू डिस्कस, नोबडी वॉन्ट्स टू टॉक, एंड दैट्स वाई हमें गलत फहमियां होती रहती। इसलिए हमने बच्चों को करेक्ट बताना चाहिए कि मास्टरबेशन ये एक नॉर्मल एक्ट है जो हर कोई करता है, लेकिन इसको जो है पब्लिकली नहीं करना चाहिए, सबसे इंपॉर्टेंट, एक्सेसिव नहीं करना चाहिए। मास्टरबेशन करना ये हमारा आपका जो है अभी कोई गोल नहीं है, इट्स नॉट अ गोल। आपका गोल है पढ़ाई करना, अच्छा कुछ मार्क्स मिलाना, कुछ करियर डेवलप करना, सोशली गुड पर्सन बनना, ये आपका गोल है, शॉर्ट टर्म गोल, लॉन्ग टर्म गोल मैंने बताया। मास्टरबेशन एक उसका आपका जो फिजिकल डेवलपमेंट होने के कारण आप उसको मास्टरबेट करते हैं तो आपको प्लेजर मिलता है, लेकिन ये प्लेजर जो है एक्सेसिव नहीं होना चाहिए। अगर आप एक्सेसिव करेंगे तो फिर आपको तकलीफ हो जाएंगी और फिर पब्लिक में आपको लोग हंसने लगेंगे, तो आपको वो नहीं करना चाहिए। सो इट्स नॉट अ पब्लिक डिस्प्ले थिंग। नेल्स कट करना चाहिए आपको, नेल्स अगर है तो इंजुरी हो सकती है और फिर कुछ फंगल इन्फेक्शंस भी होने का डर रहता है। सो दैट इज व्हाट इज अबाउट मास्टरबेशन। और मास्टरबेशन करने से हमें कोई वीकनेस नहीं आता, कोई स्पर्म्स या सीमेन का वॉल्यूम कम नहीं होता, ये मैंने आपको पहले ही बता दिया। मास्टरबेशन करने से कोई सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज नहीं होता। दूसरे पार्टनर से 16 साल की लड़की से सेक्स करना ये गलत बात है, अनप्रोटेक्टेड सेक्स करना गलत बात है, उससे टीन प्रेगनेंसी हो सकती है, उसमें सेक्सुअल ट्रांसमिटेड इन्फेक्शन हो सकता है, उससे मास्टरबेट करना ठीक है, सेल्फ सेटिस्फेक्शन करो, लेकिन एक्सेसिव नहीं करना चाहिए। आई थिंक आई एम क्लियर नाउ। यस सर, थैंक यू सर। द नेक्स्ट क्वेश्चन इज व्हाट टू डू व्हेन वी गेट एंग्री वेरी क्विकली। एंगर मैनेजमेंट पे आ गए। इट्स अ वेरी जेन्युइन क्वेश्चन। You would like to answer, you can. Normally, मैं प्रैक्टिस करती हूँ, टेक अ डीप ब्रेथ एंड काउंट टू 10, यू नो 10, 9, और 10 से काम नहीं बना तो काउंट टू 50 और 100. सिंपल मेथड दैट यू कैन यूज। यस, एंगर मैनेजमेंट का कैसा है कि एंग्री होना ये कोई गलत बात नहीं है, हमें बहुत गुस्सा तो आना ही है। जैसे आज बहुत सारे पेशेंट मेरे ओपीडी में आ गए तो मेरा थोड़ा बीपी बढ़ गया, एड्रेनालिन लेवल बढ़ गया कि दीप्ति मैडम का जरूर फोन आएगा अभी मुझे, बस मैं दौड़ती हुए घर में आया, तो बहुत गुस्सा आ गया था मेरे, बोला अभी क्या करूं मैं, अभी लॉक कैसे करूं, लेकिन मैं टाइम पे पहुंच गया बिल्कुल 1:25 को और मैंने लॉक कर दिया। सो आई वॉज सेव्ड, मैं तो दीप्ति मैडम को बहुत गुस्सा आ जाता, लेकिन मैंने यहाँ पर मेरा एंगर मैनेजमेंट कर, तो मुझे एंग्री होना नॉर्मल चीज है, मुझे एंगर को मैनेज कर, ओके? तो मैनेज कर, जैसे हमें स्ट्रेस आता है तो दो टाइप के स्ट्रेस है, एक डिस्ट्रेस है और दूसरा यू स्ट्रेस। अगर मैं डिस्ट्रेस हो जाता था ना तो ये मेरा आज का लेक्चर स्पॉइल हो जाता था, तो मैंने क्या किया, यू स्ट्रेस किया, कल से मैंने प्रिपेयर करके रखा। मैं ये लेक्चर कई बार देता हूँ, मैं आपको बता देता हूँ, अमिताभ बच्चन का एक शो आता है, सबको पता है कौन बनेगा करोड़पति, लेकिन उन्होंने एक स्टेटमेंट एक बार बोला था कि मैं कोई भी फिल्म करना हो, सी सच अ बिग एक्टर, वो क्या बोलता है कि अगर मैं टाइम पे नहीं पहुंचा तो मेरे को गुस्सा आ जाता है, लेकिन कोई भी कुछ भी रहे, कोई भी रोल रहे, अभी भी मुझे देते हैं एट द एज ऑफ 75 years, अमिताभ बच्चन बोलते हैं, तो वो बोलते हैं कि मैं जैसे कोई पहली बार ये शो कर रहा हूं इसलिए मैं प्रिपेयर करके जाता हूं। तो आज का भी लेक्चर देना था तो मैं पूरा प्रिपेयर करके आया तो मैं लेक्चर दे पाया, नहीं तो स्पॉइल हो जाता। सो व्हाट इज दैट कि मुझे ये मैनेज करना है, डिस्ट्रेस नहीं आया, यू स्ट्रेस आया। तो आपको जब एंग्री होते हैं तो आपको जैसे मैडम ने बताया डीप ब्रीदिंग करना है, साई ब्रीदिंग करना है, रिवर्स काउंटिंग करना है। अगर कोई आपसे बहुत ही ज्यादा आर्ग्यूमेंट करना है कर रहे हैं तो आप उनसे कोई आर्ग्यूमेंट नहीं करना है, आप बोलेंगे ठीक है भाई मैं आपसे बाद में बात करता हूँ, लीव द प्लेस, आप जगह छोड़ के चले जाइए, उसके साथ आर्ग्यूमेंट नहीं करना है। आगे वाला गुस्से में है तो उस समय वहां पे कोई आर्ग्यूमेंट करने में कोई मतलब नहीं, उनको बोलना मैं बाद में आपसे बात करूँ। सो अगर आपका थोड़ा गुस्सा ठंडा हो जाए तो बाद में मैं बात करूंगा। देखो हर यहाँ पे 100 व्यक्ति है, हर व्यक्ति का विचार अलग अलग है, इसका मतलब हम एक दूसरे के दुश्मन नहीं है, वी आर ऑल फ्रेंड्स, वी आर ऑलवेज फ्रेंड्स।
हमारे वैचारिक भिन्नता हो सकती है, उसका मतलब गुस्सा नहीं करना है, ना ही फिजिकल फाइटिंग या शत्रु बनना है। हमें हमारे एंगर को मैनेज करना, दैट इज व्हाट। ये अलग टॉपिक है, इसके बारे में कभी टॉपिक समय मिला तो मैं जरूर उसके बारे में लेक्चर दूंगा, या फिर हमारे एक्सपर्ट्स है डॉक्टर प्राजक्ता उसको बुलाऊंगा, या फिर शुभदा मैडम को बुलाऊंगा, दे कैन गिव यू वेरी फैंटास्टिक लेक्चर ऑन दिस द एंगर मैनेजमेंट, या फिर मंजूषा मैडम को बुलाऊंगा, वो भी दे सकते। थैंक यू सर। एक बच्चे का क्वेश्चन है, मुझे थ्रोट में चोकिंग सेंसेशन होता है, आई फील चोक, थ्रोट चोक। इसके लिए ये चोकिंग सेंसेशन है तो सबसे पहले आपको ये देखना है कि कोई एनाटॉमिकल प्रॉब्लम है क्या, तो आपको ईएनटी सर्जन के पास जाके एक बार लैरिंगोस्कोपी एग्जामिनेशन करके देख लेना चाहिए कि वहां पे कोई ग्रोथ तो नहीं हुई आपके जो वोकल कॉर्ड्स है उसके ऊपर। तो लैरिंगोस्कोपी करके आपको एक बार देख लेना चाहिए कि वहां पे कोई एनाटॉमिकल डिफेक्ट या ग्रोथ या और कुछ नहीं है। अगर ये नहीं है तो इसका मतलब देयर इज नो प्रॉब्लम। जो भी आपको चोकिंग सेंसेशन हो रहा है, किसी को ऐसा लगता है कि शॉर्ट ऑफ ब्रेथ, लेकिन डॉक्टर के पास जाते हैं हम, ऑसिलेट करते हैं, एब्सोल्युटली नॉर्मल चेस्ट, एब्सोल्युटली नॉर्मल ब्रेथ, देयर आर नो रोंका, नथिंग, और फिर ऑक्सीजन लेवल सबको मालूम है, SpO2 लेवल हम देखते हैं कि वो 98 है, 99 है, इसका मतलब हमारे चेस्ट में कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो इसमें कोई घबराने की बात नहीं है, ये हमें स्ट्रेस के वजह से होता है, तो आपको डिस्ट्रेस नहीं होना है। डिस्ट्रेस अगर होंगे तो आपको प्रॉब्लम आ जाएगा, तो ये दो चीजें आप कर सकते हो। थैंक यू। देयर इज वन मोर पॉपुलर क्वेश्चन फ्रॉम स्टूडेंट्स, व्हाट इज द एक्सपेक्टेड फॉर्मूला फॉर हाइट फॉर गर्ल्स? शांताला मैडम, यू कैन टेल सर, आई थिंक यू वुड बी द बेस्ट पर्सन टू गाइड देम रिगार्डिंग दिस। आई हैव टोल्ड यू दैट कि यहां पे मैंने एक्सपेक्टेड हाइट फॉर बॉयज बताया था, हाइट ऑफ फादर इन सेंटीमीटर प्लस हाइट ऑफ मदर इन सेंटीमीटर डिवाइडेड बाय 2 प्लस 6.5। यहाँ पे गर्ल्स के लिए हम प्लस माइनस 5.5 सेंटीमीटर कर सकते हैं, दैट इज व्हाट इज द मिड पैरेंटल हाइट, दैट इज व्हाट फाइनल हाइट अचीवेबल ऑफ अ गर्ल। फॉर्मूला इज सेम, ओनली प्लस 6.5 सेंटीमीटर की जगह प्लस माइनस 5.5 सेंटीमीटर आप वहां पे कर सकते। थैंक यू। Lot of questions. See, you're muted. Dipti, please unmute. Yes. Thank you, ma'am. And the last question we have from students is it good for a female to masturbate? And what is the liquid called which comes out from vagina? Okay. So, जैसे सर अभी सर ने समझाया कि boys में जो secretions होते हैं वो निकलते हैं, वैसे ही girls में भी निकलते हैं। आपको मैंने डायग्राम दिखाया था, यूट्रस, सर्विक्स, वैजिना, सभी के अंदरूनी लाइनिंग में ग्लैंड्स होते हैं, तो वो दीज ग्लैंड्स सिक्रीट फ्लूइड। ये नॉर्मल है, मतलब स्पेशली अगर आप मेंस्ट्रुएशन के बाद में आप देखोगे तो आपके अंडरवेयर पे थोड़ा सा व्हाइट स्टेन रहना, ये नॉर्मल है, ये नॉर्मल बॉडी फ्लूइड है, वो सब में रहता है। और कभी ये मेंस्ट्रुएशन के पहले थोड़ा ज्यादा हो सकता है, ये मेंस्ट्रुएशन होने के बाद ड्यूरिंग द पीरियड ऑफ ओव्यूलेशन ये ज्यादा हो सकता है। सो दिस इज नॉर्मल, यू डोंट हैव टू ट्रीट इट। बट अगर वो थिक हो गया है, दही जैसे दिखने लगा है, और आपको लोकली इचिंग है, खुजली हो रही है, या जलन हो रही है, या यूरिन करते वक्त कुछ तकलीफ हो रही है, देन इट माइट बी एन इन्फेक्शन, तो अपने डॉक्टर को कंसल्ट करना चाहिए। बट थोड़ा सा वाइट डिस्चार्ज जो क्लियर रहता है, ट्रांसपेरेंट रहता है, और कोई स्मेल नहीं रहता है, दिस इज एब्सोल्युटली नॉर्मल। ओके, सो डोंट वरी अबाउट इट। द सेकेंड पार्ट इज येस, मास्टरबेशन जैसे सर ने बताया बॉयज के लिए भी हेल्दी है, गर्ल्स के लिए भी हेल्दी है। ये एज ही होता है जहाँ पे आप एक्सपेरिमेंट करते हो आपके बॉडी के साथ में, तो यू कैन एक्सपेरिमेंट एंड यू कैन ट्राई एंड मास्टरबेट टू सी कि कौन से बॉडी पार्ट को टच करने से क्या सेंसेशन होता है। बट इट शुड नॉट बी एक्सेसिव, विद इन लिमिट्स, इट इज नॉर्मल, इट इज फिजियोलॉजिकल, और उससे आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा या कोई डिजीज नहीं होगा। थैंक यू मैडम। विद दिस वी हैव नो मोर क्वेश्चंस लेफ्ट, सो आई थिंक वी शुड स्टॉप हियर नाउ। I am really thankful to both the directors of the convents, Mrs. Kiranmayi Lachure Madam and Mrs. Siras Madam. And I am equally thankful to the speakers, Dr. Kamalakar Devgare Sir and Dr. Shantala Bhoye Ma'am, for your very nice and explanatory lectures. And last but not the least, our audience, our students, they have participated equally well and they have put their questions. And I think that we should stop here now. Thank you. Thank you, Alka Madam, for giving me this opportunity. Thank you. Thank you, Madam. So thank you, Alka Madam.
So let us stop now. Thank you. Bye. Yeah. Good afternoon. Thank you, sir. Bye, ma'am.